الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده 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 لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وملجأنا محمدا عبده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الرؤوف الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا بلی بابا دے بلند روشی پڑھو صلات و سلام علیک یا سید یا رسول اللہ و علی آلک و اصحابک یا سید یا حبیب اللہ ذوق شوق پڑھو صلات و سلام علیک یا سید یا نور اللہ و علی آلک و اصحابک یا سید یا نور ازلی چمکیا غائب ہنیرا ہو گیا نور ازلی چمکیا غائب Ah
सजदा गहावा बन गया क्या कि जिन्ना रावा ते मेरे आका दा फेरा हो गया जिन्ना रावा ते मेरे आका किस्मत दे विच सोने दीदार तेरा हो गया जिन्ना दी किस्मत दे विच दीदार तेरा हो गया ਸਾਰੀਆਂ ਸਨਾਵਾਂ ਅੱਲਾਹ ਰੱਬੁਲ ਆਲਮੀਨ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਨੇ ਹਮਦੋ ਸਲਾਤ ਦਰੂਦ ਖਤਮ ਉਲ ਅੰਬੀਆ ਲਾਹ ਤਹਿਯਾਤ ਉਲ ਸਲਾਤ ਸ਼ਬੀ ਅਸਲਾ ਦੇ ਦੂਲਾ ਦੋ ਜਗ ਦੇ ਦਾਤਾ ਆਨੇ ਕਾਇਨਾਤ ਜਾਨੇ ਕਾਇਨਾਤ ਫਖਰੇ ਕਾਇਨਾਤ ਮੌਲਾ ਕੁਲ ਖਤਮ ਰਸੂਲ ਅਹਮਦ ਮੁਜਤਬਾ ਜਨਾਬ ਹਜ਼ਰਤ ਸੈਯਦਨਾ ਮੁਹੰਮਦ ਮੁਸਤਫਾ सल्लल्लाहु तआला अलैहि वआलिहि वसल्लम दी बारगाह कही अस्तगफार दुरूद व सलाम नातिया कलाम दे चंद अशआर पेश करने तो बाद दुआ है अल्लाह रब्बुल आलमीन आज दी इस फकीजा माफ़ी पाक नु अपनी गुनाह पर शर्फ कबूल ये तता फरमावे ਤੁਹਾਡਾ ਮਿਲ ਬੈਠਣਾ ਮੇਰਾ ਆਣਾ ਤੁਹਾਡਾ ਆਣਾ ਅੱਲਾ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾਵੇ ਅੱਜ ਦੀ ਇਹ ਨੂਰਾਨੀ ਰੂਹਾਨੀ ਮਹਿਫਲ ਪਾਕ ਇਹਨਾਂ ਭਾਈਆਂ ਜਿਹੜੇ ਮਹਿਫਲ ਕਰਾ ਮੁਹੰਮਦ ਅਸ਼ਰਫ ਸਾਹਿਬ ਉਹਨਾਂ ਆਪਣੇ ਇਸ ਰਹਿਸ਼ਗਾਹ ਦੇ ਘਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਨਬੀ ਦਾ ਜਪਾਰ ਕਰੀ ਮਾਕਾ ਦੀ ਆਮਦ ਦੇ ਸਿਲਸਿਲਾ ਵਿੱਚ ਜ਼ਿਕਰ ਮਨਾਉਣ ਵਾਸਤੇ
دعاؤں میں نو دعوت دیتی ہے اللہ رب العالمین انہاں دی کاوش خدمت قبول فرما دے۔ میں محترم المقام جناب حاجی محمد استخار صاحب انہاں دے حکم تے بندہ ناجیز حاضر خدمت ہے۔ جنی میرے اللہ رب العالمین نو منظور ہویا میرا بیان کرنا، میں اونی دیر جناب دے سامنے بیان کراں گا۔ اساں ساڈی ایک فکر تسی ساڈوں میں جان دے، استخار صاحب جان دے نے میرے سجے پاسے بیٹھے، اے ساڈی فکر نو بھی جان دے نے۔ تساں بڑے بڑے مولوی سنے نے، بڑے بڑے سنن وچ آن گے، لیکن جڑیاں گلاں میں جڑا میلاد تہانوں حضور دا سنانا ہے تسی کسے پاسے نہیں سنیا ہویا۔ سبحان اللہ، میں دعوے نال کہنا سبحان اللہ، اے میں دعویٰ کیتا ہے تے میں تہانوں ایہدی دلیل وی دینی ہے سبحان اللہ۔ انشاءاللہ العزیز اساں جنہاں بزرگاں دے ہتھاں وچ ہتھ دتے رہنا انہاں سانوں ایک گل سمجھائی ہے، پتر نہ اشتہاری بنیا جے، سمجھ آتی پی، نہ اشتہاری بنیا جے تے نہ بازاری بنیا جے، فقط درباری بنیا جے۔ بازاری کی ہے کہ کنے ہزار دیو گے تے میں آواں گا، میرا اے اکاؤنٹ نمبر اینے سٹو گے تے آواں گا۔ اشتہاری کی ہے ایڈا وڈا اشتہار چھپواویں گا، نالیاں تے گندیاں دے اتے لاویں گا، او ہوا آوے تے چک کے بانی وچ رڑاویں گا تے پھر میں آواں گا، ورنہ میں نہیں آ سکدا۔ تہانوں پتہ نہیں ربیع الاول شریف دا مہینہ ہے تے ساڈی بڑی ڈیمانڈ ہے، بھائی یہ مہینہ ربیع الاول شریف دا ہے تے بڑی ڈیمانڈ ہے مولویاں دی، ایک مہینہ انہاں کمانا ہے تے سال کھانا ہے، جی میں شیعہ نہیں ایک دس دن کمان دے بلکہ ہن تے پورا مہینہ ہی تے پھر وہ سال کھاندے نے، ایویں ساڈے نام مراد دو نمبر ملا تے دو نمبر پیراں دی اسی گل نوں اگے رکھ لیا ہے، پیر نوں بلاو تے کی دےوے گا تاں آواں گا، مولوی نوں آکھو تے آکھے گا جناب میرے منشی دے نال گل کرو، اینا گڈی دا کرایا 40-50 ہزار روپیہ دے گے تے آواں گا۔ بھائی استخار صاحب راں راتی فون فرمایا ہے تے مغرب والے میں تہاڈے کول حاضر ہو گیا، ہاں تو سمجھو کہ تسی مولوی صاحب تو اسے ویلے ہونے نا تے تاں آ گئے ہو۔ اے بھائی استخار صاحب جانتے ہیں کہ میں اپنی محفل چھڈ کے آیا شاہ کوٹ دے اندر، میں تو نمبر دینا تو رابطہ کر سکوں، لیکن اساں اے چیز نہیں ویکھنی کہ بھائی جان اے ہوئے گا تے جاواں گے، اے کراں گے تے ہوئے گا تے پھر ہی ہوئے گا۔ میں تمہیں جڑی گل سنانی ہے صدقہ میرے چشت اہل بشتا، تسی جڑی گل سننی ہے تسی مولویاں کول کدی سننی ہونی، میں دعوے نال کرنا جیڑیاں مولویاں نے قرآن دیاں ایتاں لکائیاں نے میں وہ تم پڑھ کے سنانیاں نے، جیڑیاں مولویاں ہن تک لکا لکا کے 50-50 تے 60-60 تے 70-70 ہزار جڑا وہ حرام کھا کھا کے تے آئے نے 50-60-70 ہزار پہلے لے لیا، ہوں 50-60 انہیں انج دی تقریر کرنی ہے کہ انہیں ہوں 50-60 اتو سٹوانا ہے۔ میں جڑیاں گلاں تہانوں سنانیاں نے تساں تے کچیچیاں وٹنیاں نے، تساں کہنا مولوی توں کیڑے پاسے ٹر پیا ہے، میں اگے تو سنتے رہندے ہو میلاد، میں تہانوں اج میلاد دا مقصد سنانا ہے، سبحان اللہ، مقصد میلاد میرا موجود نہ ہے، سبحان اللہ، میں تہانوں کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم دے میلاد پاک دا مقصد دسنا ہے، سبحان اللہ، جڑا لکیا پیا ہے جن دے اوتے ایڈے ایڈے موٹیاں رجائیاں مولویاں دے چھڈیاں نے میں او چھڑیاں نے، سبحان اللہ،
इंशाल्लाह तुहानू पता लग जाएगा अल्लाह दे फजल व करम दे नाल सदका शेर रबानी दा। भाई साहब इस्तखार साहब बैठे ने, इन्होंने पूछ लवो हाले तक मेरे नाल कोई इन्हों की कोई गलबात हुई हो किसी किस्म की गल हुई हो। मैं अलहम्दुलिल्लाह भाई साहब की नाम ना सुबहान शुभान साहब शुभान साहब की जियारत भी हूँ मस्जिद में ही हुई है खाना जो खान लगे हैं, वरना मैं भाई इस्तखार साहब को जानना इन्हें बस हुक्म फरमाया आ जाओ साढ़े जरा बंद की जियारत तुम कराइए। मैं जनाब का दीदार करना है नाल नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे चंद शरीयत पाक दी गल्लां सुना देवां। सुभान अल्लाह दुआ है अल्लाह रब्बुल आलमीन तुहाडी मेरी हाजरी अपनी सोहनी पाक बुलंद बारगाह दे अंदर शरफ कबूलियत अता फरमावे आमीन। ए मुबारक महीना तुसा जान दे करीम नबी रहीम नबी शफी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी आमद दा महीना है जिस दी अज कितनी तारीख हो गई है जी छे पांच रबीउल शरीफ पांच रबीउल अव्वल शरीफ अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह पांच रबीउल अव्वल शरीफ तू यकम तू लैके हुण तक महफलां इवें ही जारी और सारी ने अल्हम्दुलिल्लाह पूरा महीना सुबह ते रात मगरब तो बाद शाह तो बाद इवें बयान जारी ने। मैं जनाब नाल मैं क्यों जल्दी करता पिया सा कि मेरा पीछे की इदारा है भाई इस्तखार साहब जानते ने मैं महफल करके जाके थोड़ी जी नींद पूरी करके मैं सवेरे क्लास में बहना है मैं बच्चों को पढ़ाना है उस तो बाद पढ़ा के फिर भी महफल की तैयारी करनी है। तुम समझो फिर के मौलवी वेले होंगे ने चलो जिम्मे मर्जी जो मर्जी लगा रहे तो आ जाए तो करता जाए असल साडा मकसद जोड़ा है हूँ मैं ये नहीं वेखना कि मेरे सामने तुम चंद बंदे बैठे हो मैं तुहानू चंद गल्लां समझानियां ने सिर ना महाराज मेहरबानी फरमाए जरा सोहनी निकी जी जबान जरा बोलो जाओ सुभान अल्लाह एडा वड्डा सिर हिला के जो बंदा सिर हिलाण लग पे पता कौन लगता मैं कितने बैठा तो की करना पाया तो की मेरे ज़हन च है कि मैं बोल बैठा तो की कर बैठा जो बंदा थोड़ा जहा सिर हिलावे उन्होंने अपने आप की खबर नहीं रह जाती तो सिर नहीं हिलाना मेहरबानी फरमाना है। मैं अलहम्दुलिल्लाह एक पूरा अरसा दरस में गुजारिया है तो मैं ऐ किधरे भी नहीं पढ़िया तो ना कोई सुनया तो ना कोई दर्जा लभना है ऐ पता नहीं की मकसद तुम लेंदे हो यह तो पता नहीं मकसद की लेंगे ने ऐ जबान उच बोलोगे सुबहान अल्लाह यह की मकसद अल्लाह तू पाक है तो जो आप कहोंगे रब्बुल आलमीन दी पाक पार कर तू पाक उस ज़ात पाक है जो आप कहोंगे सुबहान अल्लाह अल्लाह तू पाक है हो सकता है मेरा रब साढ़े फजल जा फरमावे इस महीने का सदका अल्लाह साढ़े फजल जा फरमावे तो रब सानू भी पाक आ छड़े वरना करतूत साड़िया जो बड़िया बड़े दूर निकल गए बख्शिशन दिन करतूत साढ़े को कोई नहीं लेकिन दुआ करने अल्लाह रब्बुल आलमीन इंशाल्लाह मदनी करीम आका दी ए आन वाले महीने तेना घड़ियां दा सदका अल्लाह तुहाडी मेरी बख्शिश फरमावे अजीजा निगरानी कदर है मुबारक महीना है इस महीने के अंदर नबी लजपाल करीम आका सरसद तशरीफ आवरी है जदों वो दिन वो लम्हे वो घड़ियां आदियां ने तो मुसलमान मोमन जिहड़ा ना उहदे दिल दे अंदर इक शमा जग पैंदी है शमा जदों जलदी है तो उदों उहदा दिल करदा है कि यार मैं भी अपने घर नबी पाक का जिक्र खैर मनावा मैं भी यार हजूर का जिक्र करा दिल ते हर बंदे का करदा है पर की करिए दिल हर बंदे का करदा है अगू मौलवी तो आके मजबूर हो जाने भी मौलवी ने सद्या तो उन्हें कहना मेरा महीना खास महीना तो मैं हूँ जनाब वो हूँ बेचारा है ही वो इन्ने को पैसे ने जिन्हें को दो देगा पका लवे तो मौलवी ने पहली डिमांडा रखी ने। मैं एक मिसाल दे के मसला समझाना वा यह जड़िया बीबिया बार बार इधर उधर आ रही ने ना घर वाले जड़े ने ना वो खबरदार होवो बीबिया मना करो जिस बीबी ने आना है अपनी अपनी जगह पर बह जाए खबरदार कोई बीबी इतों दरम्यान में ना लंघे तुहानू पता नहीं नबी लजपाल करीम आका सब शरीयत पा के
ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਮਹਿਫਲ ਕਰਾਣੇ ਪਏ ਆ ਨਾ ਇੱਕ ਮੁਸਤਹਬ ਅਮਲ ਹੈ ਕੀ ਨਾ ਬੋਲੋ ਤੇ ਜਰਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਇੱਕ ਮੁਸਤਹਬ ਅਮਲ ਹੈ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਮਹਿਫਲ ਹੀ ਕਰਾਦਾ ਕੀ ਖਿਆਲ ਹੈ ਉਹ ਮੁਜਰਮ ਹੈ ਨਹੀਂ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਖੈਰ ਕਰਵਾਣਾ ਤੇ ਕਰਨਾ ਸਾਡੇ ਈਮਾਨ ਦਾ ਹਿੱਸਾ ਹੈ ਮਹਿਫਲ ਕਰਵਾ ਲਵੇ ਤੇ ਬੜਾ ਦਰਜਾ ਹੈ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਯਾਦ ਤਾਜ਼ਾ ਕਰਨੀ ਆਪਣੇ ਈਮਾਨ ਦੀ ਚਾਸ਼ਨੀ ਪੂਰੀ ਕਰਨੀ ਔਰਤ ਨੂੰ ਪਰਦੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿਣਾ ਫਰਜ਼ ਹੈ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਔਰਤ ਨੂੰ ਪਰਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿਣਾ ਬੋਲੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਹੈ وقرنا فی بیوتکن ولا تبرجنا تبرج جاہلیت الاولى میں اگے جا کے دی وضاحت کراں گا کہ رایت لکائیاں نے کدی پڑھیجیاں نہیں عورت دا سر دے بالا تو لے کے پیراں دے ناخنا تک عورت دا چہرہ چھپانا واجب ہے پورے جسم نو چھپانا فرض ہے تے محفل کرانا مستحب ہے تجھے اصطلاحات پڑھو اصطلاحات کی نے کہ پہلے فرض ہے پھر واجب ہے پھر سنت موقدہ ہے پھر سنت غیر موقدہ ہے پنجویں درجے تے وے مستحب کی مطلب کر لو تے ثواب ہے نہ کرو تے بندہ مجرم نہیں اج پنجویں پوڑی تے ساڈا پیر کیوں رکھی گیا وجہ کی بنی ہے اے مولویاں نو پیڑ پئی ہے انہاں کیا اس جناب میلاد ہے فرض تو میلاد کرائیں گا تے تو جنتی تو سال بعد کوئی میلاد کر تو حرام کھا تو تیاں ویاواں تے نچا بے پردگی کر بے حیائی کر بے غیرتی کر جو مرضی ہو کر حرام کھا سود کھا جو تیرا دل کردا ہے کر سال بعد ایک واری میلاد کر ایسے مولوی نو بلا جڑا تینوں آکھے او تو تے جنتی بیٹھا ہے تو تے نبی پاک دا میلاد کرایا تے تو کہ انج لنگ جانا ہے تو جنتی ہے میں ایک سوال تہاڈے چولی وچ رکھن لگا جڑا مولوی بکواس کرے او دے کول پوچھنا ہے جڑا مولوی کہے تسی جنتی بیٹھے ہو مولوی جنت نہیں دے سکدا نہ کوئی پیر جنت دے سکدا ہے پیر تے مولوی جنت والا راہ دس سکدا ہے جنت دے سکدا ادھر ویکھو میں دلیل دینا پریشان نہیں ہونا امام اعظم ابو حنیفہ علیہ رحمہ آپ دی بات جناب دے سامنے رکھن لگا الانتقاء کتاب دا نام ہے امام ابن عبد البر مالکی علیہ رحمہ آپ نے کتاب لکھی الانتقاء اس دے اندر امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ قول مبارک ہے آپ دے کول پوچھیا گیا حضور اے دسو جنتی بندہ کیڑا ہوندا ہے توجہ ہے وے جنتی بندہ کیڑا ہوندا ہے میرے امام اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا ایک نبی جنتی ایک نبی جنوں آنکھن او جنتی ایک نبی جنتی ایک نبی جنوں فرماون او جنتی ایدھر دیکھو اللہ دے نبی سارے معصوم عن الخطا نے انہوں کو خطا نہیں ہوتی باقی جنہیں بھی نے صحابہ پاک نے تابعین نے تبع تابعین نے اہل بیت نے اور یا اکرام نے ولی کامل نے صالحین نے انہوں اسی معصوم علی الخطا نہیں کہہ سکتے اسی انہوں نے دوتے حسن زن رکھ سکنے ہیں اللہ دے نبی ہر خطا تو پاک نے فرمایا ایک اللہ دے نبی جنتی ایک نبی جنوں فرماون او جنتی ایدھر میرے نے دیکھا جی امام اعظم ابو حنیفہ فرمایا ایک نبی جنتی ایک نبی جنوں آکھلو جنتی جویں ساڈے نبی وی جنتی تے میرے نبی نے عشرا مبشرا صحابہ نو وی جنت دی خوشخبری دتی ہے کہ نہیں سبحان اللہ اے جے آمنہ دا لال جنوں چاہے جے بندہ حضور دی بارگاہ چا کے حاضر ہوئے تے آکھے میں کلمہ تا پڑھنا نمازاں میں تین پڑھنیاں جے دو پڑھنیاں نے تے میرے مدنی کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماون چل ٹھیک ہے تو آ تے صحیح تے اے نہیں کر لنی اے تے محبوب دی مرضی ہے نا میرے نبی نو اللہ پاک نے با اختیار نبی بنایا ہے تے نبی لاجپال کریم آقا نو آپ جو چاہے اللہ دے حکم دے نال کر سکدے نے تاں تے میرے نبی نے اپنے صحابہ نو فرمایا ابو بکر فی الجنہ عمر فی الجنہ علی فی الجنہ عثمان فی الجنہ طلحہ فی الجنہ زبیر فی الجنہ سعید فی الجنہ توجہ نہیں فرمائی الاخر ہی سبحان اللہ دساں صحابہ نو جنہ
जन्नत की खुशखबरी दी। पता चलिया अल्लाह का नबी जन्नत की खुशखबरी दे सकता है, और कोई जन्नत की खुशखबरी दे सकता। अच्छा ईमानदारी दसो, मौलवी जन्नत दे जाते हैं कि क्यों जी? मौलवी जन्नत दे जाते हैं? आने तुम दीवाने बैठे हो, परवाने बैठे हो। हूँ जो बंदा बच्चे बैठा होंगे ना, वह सूद ही खाने वाला बैठा होंगे, बच्चे कम तोलन वाला भी बैठा होंगे, बच्चे रिश्वत खाने वाला भी बैठा होंगे, बच्चे जनाबे मर बगैर से लिहाजाई करने वाला भी बैठा होंगे, बच्चे सूदखोर भी बैठा होंगे, बच्चे शराबी भी बैठा होंगे। हूँ वो होर थोड़ा जहा फुरद है, कहता लै मजा ला आ गया ना मौलवी साहब, आ जन्नत तू दे छड़ीए, अगले साल तक जो मेरा दिल मैं कराँगा पर मिलाद सोहने नबी का करावगा, तो फिर तेन सदागा, तू फिर जन्नत दे जानी, तवज्जो नहीं फरमा। वो सरकार जन्नत कोई रबवे ले हो नहीं है, जड़ी मौलवी देनी है, जड़ी जन्नत रसूलुल्लाह ने दी दिया खुशखबरियां रब ने कुरान के अंदर ते मुस्तफा के फरमान दे विच दित्तियां ने ना, वो जन्नत विच हो ही जाएगा जिहड़ा हर पासे पाक ते मुबर्रा होएगा। जन्नत पाके जन्नत विच पाका लोका जाना है, कोई पलीत जन्नत च वड़ सकदा? जन्नत विच कोई पलीत वड़ सकदा? नहीं। हुण आपा अपने अंदर झाती पा के वेखिए खां, जदों इवें दी गल सानू मिलेगी कि तुसी दीवाने बैठे हो, आशिक बैठे हो, आशिक ते बड़ी दूर दी बात है। मियां शेर रबानी रहमतुल्लाह ताला अलैह आप दे कोल इक बंदा आया है, अर्ज करदा है हजूर ओ तुहाडे नाल जिहड़ा रहिंदा ना सूफी इब्राहिम, ओनू मेरा सलाम दिया जे। मियां शेर रबानी सरकार फरमाया ए जेड़ा सूफी आला लकब है ए कदों दा ए तौक उन्हें गल विच पा रहा है सूफी आला? फरमाया तुहानू पता नहीं सूफी जेड़ा है वो ते फना फिल्ला हुंदा है, सूफी तो हुंदा है जिन्हों अपने आप की खबर ही नहीं हुंदी। हुण जिन्हें निक्की दर रखी वह भी सूफी, सूफी सोप फरमाई हर कोई सूफी ओ भरावो, सूफी बनना बड़ा औखा है, ते आशिक तुहाडा की ख्याल है? आप महफिल करा लीए तो आप जिक्र कराई तो आप आशिक बन गए, दाढ़ी मनाइए असी फिर भी आशिक, कम तोलिए असी फिर भी आशिक, बेहयाई करिए असी फिर भी आशिक, सूद खाइए असी फिर भी आशिक, आशिक बगैरती बेहयाई करिए असी फिर भी आशिक। तवज्जो नहीं फरमाई? कुड़ियों के मदरसे बना के मौलवी पढ़ावे जेडे बंदे आने नाल तो फिर भी आशिक। बोलो जा सुभान अल्लाह, तकरीर इंज दी होनी है, परेशान नहीं होना, तकरीर इंज दी होनी है, तुम परेशान नहीं होना। मतलब तुम समझो भी खरे मौलवी सानू जन्नत दे के चल, जन्नत बाढ़ के बूह अगट हो जाएगा, मैं जन्नत का राह जनाब दसांगा, दुआ करना शाला अल्लाह सानू जन्नत ले राह दे चला दे, अल्लाह कामयाबी चाहता फरमावे। पढ़ा अल्लाह का कुरान भाई जान, बोलो जा सुभान अल्लाह। अपने इस इलाके में सुभान अल्लाह का रिवाज कौन है? तो फिर सरकार को हलो चलो को बोलो सुभान अल्लाह को, जजाक अल्लाह को, माशाल्लाह उंगलों चुंगलों नहीं पाई दियाँ, अल्लाह तुम्हें हदायत दे, उंगलों चुंगल नहीं पानी चाहिए, ए पानी जायज नहीं। उच्चे बोलो जरा सुभान अल्लाह। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने सोने पाक कलाम के अंदर इरशाद फरमाया बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, इन्ना अरसलनाका शाहिदन वमुबश्शिरन वनजीरा। जज़ाक ना बोलो सुभान अल्लाह। भाई जान साउंड किधर गए हो? भाई जान टेक नहीं लानी, मेरे नाल चलना है, असर रोज महफल करनी है सरकार, तू एक थान से बन के टेक ला छड़ी, मैं सलाना लै देना, परेशान नहीं होना। नारे तकबीर अल्लाह, नारे रिसाल अल्लाह, नारे तहकीक अल्लाह, नारे गौसिया अल्लाह, नारे हैदरी अल्लाह। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने सोने पाक कलाम के अंदर इरशाद फरमाया इन्ना आलमी ने अपने सोने पाक कलाम के अंदर इरशाद फरमाया सोने आ
सानू गवाह बना के खड़े किस चीज का फरमाया इन्ना अरसलना का शाहिदा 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 शाहिद बना के घलिया है तो हम शाहिद बना के भेजा के चीदा मुबशिरा व नज़ीरा फरमाया इन्हां नूं खुशखबरी सुनावो इन्हां नूं फरमाया अपने उंतियां नूं जिहड़ा थोड़ा कलमा पढ़दा जावे ਤੁਹਾਡੇ ਗਰੀਬ ਆਉਂਦਾ ਜਾਵੇ ਇਹ ਸੋਹਣਿਆ ਜਿਹੜਾ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡੇ ਗਰੀਬ ਆਉਂਦਾ ਜਾਵੇ ਕਲਮਾ ਪੜਦਾ ਜਾਵੇ ਦੀਨ ਤੇ ਚੱਲਦਾ ਜਾਵੇ ਉਹਨੂੰ ਦੋ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੱਸਣੀਆਂ ਨੇ ਜਿੰਨ ਦੀ ਖੁਸ਼ਖਬਰੀ ਸੁਣਾਉਣੀ ਹੈ ਜਹੰਨਮ ਤੂੰ ਡਰਾਉਣਾ ਹੈ जन्नत की खुशखबरी देनी है जहन्नम तू डराना वे इधर वेखो मुसलमानों जो जनाबे मर किसी महफल पाक आ जाए मिलाद की महफल होवे मुस्तफा की शान की महफल होवे अजमत की महफल होवे अजमत कुरान की महफल होवे तो जनाबे मर असा सिर्फ खुशखबरियां ही सुनावन के जोगे रह गए हाँ तो मुसलमान खुशखबरियां सुन जोगे रह गए ने डर सुना वालिया गल् ने यह साडे दिल में निकलिया मौलवियां बंद की ने असी उदों के बड़े होशियार हो गए असी उदों के दीन तो बड़े दूर हो गए इधर वेखो मेरे मुसलमान भाईओ अज का मुसलमान अपने आप को आशिक भी आखे अपने आप को पाक ते मुबल्ला भी समझे शरीयत के खिलाफ चले आखे मैं आशिकां मौलवी ते आशिक बना सकता है अल्लाह ते अल्लाह दे रसूल दी निगाह में आशिक हो सकता नहीं मैं तुहानूं दसना चाहना वा ये दाढ़ी मेरे करीम आका दी सुन्नत है दाढ़ी मेरे नबी दी सुन्नत है ते जरा जनाब मेरे सुन्नत नूं रोज जारी मना के पुठी पुठे मशीन ते पुठे उसरे चलावे उते फटकड़ी लुआवे आखे दो दिन बार ना निकले होवे नबी पाक दा आशिक कि हजूर दा कलमा पढ़न वाला होवे पुठे पिरू पुठे उसरे दे नाल पुठी दाढ़ी मुन्ने मुन के नबी सोने दी सुन्नत ओ ईमानदारी दा सब मुसलमाना अगर गल तेरे खिलाफ चली जावे मेरे खिलाफ चली जावे सानू गल मननी पैनी है क्योंकि अल्लाह दा कुरान भी सच्चा वे नबी दा फरमान भी सच्चा है नबी सोने का दीन सच्चा है सानू दीन की हर गल मननी पैनी है अदीजा ने गरामी कदर तवज्जो फरमाया जे असी अपने प्यारे आका की प्यारी सुन्नत जरा वेखते सही एनी प्यारी मेरे करीम आका की जड़ी है सुन्नत जदों दुनिया तो तू मैं जाना वे उस वेले साडे हथ मुंदरी भी साइया ला लैनी है साडे सिर तो पग भी ला लैनी है साडे कोल रब नाल सूट भी ला लैना है साडे पैरों चो बूट भी ला लैना है साडे कोल गाडो भी रख जानी है साडी पराडो भी खुस जानी है जदों कबर ले जाना है कोई चीज ना नहीं जानी पर ऐ जिहड़े चंद वाल अल्लाह ताला ने अपने महबूब दे चेहरे ते उगाए ने ए भी साडे भी मुंह ते आए ने जदों दुनिया तो जावांगे हर शह दुनिया ने ला लेनी है ये प्यारे आका की सुन्नत लैके कबर में चले जावांगे हो सकता है जदों तुहाडे ते मेरे लजपाल करीम आका कबर में जलवा फरमा होवन मेरे करीम आका फरमा देवन ओए फरिश्तियो ओए एदिया गुनाहगारियां वलू ना वेखो मैं मुहम्मद दी यारी वलू वेखो तवज्जो है मुसलमान भाईओ अगर आप चेहरा इंज दा लैके भवां असा इस लायक नहीं ते आप इंज दा चेहरा लैके कबर दे चले जाइए हो सकता है कि फरिश्ते इहदा हया फरमा के मेहरबानी चा फरमावां मेरे आका दी एडी सोहनी सुन्नत है जिहड़ियां सारियां चीज़ां लोकां ला लैणियां ने इहदे नाल जानी है ना
आला हज़रत शेर रब्बानी रहमतुल्लाह तआला फरमांदे हुंदे सन बेली ओ इहनू मुड़दे ओ फिर आ जांदी है, इहनू मुड़दे ओ फिर आ जांदी है, इहनू मुड़दे ओ फिर आ जांदी है। ए नहीं खलोंदी ते तुसी खलो जाओ, ए नहीं खलोंदी ते तुसी खलो जाओ। हुण जिद किहदे नारे, अल्लाह फरमांदा आवे, अल्लाह की आंदा है आवे। यार राह बाल कौन उगांदा है? अल्लाह आखदा है आवे, पर आशिक आंदा है जावे। सुभान अल्लाह, तवज्जो नहीं फरमाई एवें ना? आप आशिक है ना? बोलो तो सही आशिको। आपा जनाबे माने अल्लाह का हुक्म की आवे, आपा ने आ जावे, वारी बच रुला छड़ने आ, कदी कदर नहीं कीती बेकदरिया मुसलमाना। तवज्जो ते कर मेरे पीर बौले, एहो तर्जमे तर्जमाने कीती है, असा रो रो के ताने आ के कूक दिला भाई मता रब सुने जा। अंदर फड़कने भाई चल गया। आशिक किनू आंदे ने? सुभान अल्लाह। तीला नाल ना बलन मशाला। ए वेखो पीर बहू फरमांदे ने
आतश नाल यराना बाहू बंबट सड़न के नाही हू। फरमान ने बंबड़ तुम देखा जो बारिशा हो ना तो जो बत्ती बलदी हो सामने निके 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 जानवर आते ने कीड़े उन्होंने पर होंगे ने अपनी जान से वार देंगे ने पर अपनी शमा दे नाल ताल्लुक रखते ने पिछे हटते इतने मौला रूम रामतुल्ला गल लिखी है सुनावा मौला रूम रामतुल्ला फरमाते ने डेमू नी डेमू फिर पूंड कौन पूंड पूंड समझते हो ना अच्छा चौंकों के नहीं खलोते होंगे स्कूली पूंड मैं उन्हें पूंडा की गल पे करना मौला रूम रामतुल्ला फरमाते ने तुम होर ना कुछ समझ लिया जे मौला रूम फरमाते ने कि ओ पूंड ने आख्या मैनू शमा दे नाल बड़ा प्यार है परवाने तो परवाने आख्या मैनू शमा नाल बड़ी मुहब्बत है परवाना कह लगा मैनू मुहब्बत है तो पूंड कह लगा मैनू बड़ा प्यार है उन्हें आख्या अच्छा जा फिर अटारी विच गिन के आ बत्तियां किन्नियां बलदियां ने मैं मिसाल दिना पाया मत अटारी का ना उत्थे कौन है मत आखो भी कितने लिखे है उन्हें आखिया जा शहर में पता करके आ उत्थे बत्तियां किन्ने दियां बलदियां पईयां ने फूड हरी गए तो जा वेख्या ना तो बत्तियां वेख के उतू पिछा वापस आ गया थोड़ा जा नेड़े जावे कि शमा नेड़े जाती है उन्हें कहा मरने को दिल तो बड़ा करता है पर साला साड़ देता है तो वजह ही फरमाई हमारा तो दिल बड़ा करता पर की करके नेड़े जाइए तो साड़ देता है वापस जाके आता है मैं गिना या इनिया बत्तियां ने परवाना कह लगा ए फूड का फूड ही रहो ना जे तू परवाना होगा तवज्जो नहीं फरमाई शमा उत्ते राख हो जाने उत्ते जल के अपने पर साड़ देने फिर तू रखी रौला सी जेड़ा वापस आ गया तू कौन है तू झूठे दावे करना मौला रोने गल लेके फरमाते ने अज के आशकों गल करते ने आदरे तुसी दाढ़ी नहीं बनावो हराम नहीं खाओ बगैरती नहीं करो ते हयाई नहीं करो सारा कुछ करके ते फिर आखो भी असी जनाबे मन असी आशक का शमा दे ना ना जरा नबी का आशक है ओ जान ते मुमताज कादर इतना बाहर सकदा पिछे नहीं हटदा तवज्जो नहीं कीती ओ जान बाहर दिंदा पिछे आउंदा वायाशको ओ सदके जावा जब जान देने की बारी आती है उदो बाहर नहीं निकलना है आंदा भाई दिल तो बड़ा करता है शहीद होने को पर क्या करें साले तलवार से मार देते हैं तो जो नहीं की थी दिल तो बड़ा करता है शहीद होने को दिल करता है कि नहीं शहादत वाली मौत हो भाई जान शहादत वाली मौत उम्र पाक तमन्ना करते रहने या अल्लाह तेरा मदीना होवे ते शहादत वाली मौत होवे दिल करता है शहादत वाली मौत ते शहादत वाली मौत लैनी है हैं बड़ा औखा काम जे एक बार दस इं करना बंदा काम जाता है वो भाई शहादत वाली मौत तलवार थले आवे बड़ी परेशानी तवज्जो है जरा बोलो सुभान अल्लाह मियां शेरबानी सरकार की फरमाते हुए सन ए नहीं खलोंदी ते तुसी अच्छा आपा जिद किदे नाल लाई बैठे भला आपा जिद किदे नाल लाईए जेड़े मेरे भरादारियां मनांदे ने अज तक क्योंकि मैं मिलाद का मकसद दसना है नबी लाजपाल करीम आका दुनिया तो तशरीफ लग्या के 1400 साल हो गए जाहिर साडा तो ईमान है ना कि साडे नबी साडी जान तो भी ज्यादा करीब ने रब साडी शहादत तो करीब है बड़ा कुरान सुभान अल्लाह उच्ची बोलो नहनु अक्रब इलैही मिन हबलिल वरीद अल्लाह बंदे नाल कोल में शहादत तो करीब आ ते मेरा नबी लाजपाल करीम आका सब सब अपने अपने यारा दे नाल ते अपने लोग नाल केने पर जनाबे मान के प्यार कर दंदे केने करीब ने अजीजुन अलैकुम हरीसुन अलैकुम बिल मुमिनीन रऊफुर रहीम मेरा
बड़ा हरीस है, हरीस अलैकुम बिल मुमिनीन। आपा जिद अल्लाह नाल, आपा जिद किदे नाल लाइए? अल्लाह तबारक व तआला, क्योंकि रब का हुक्म है आवे ते आपा मना देने। मैं अगे गल की है, मुसलमान वो है जिहड़ा अपने खिलाफ गल सुन के बर्दाश्त करके फिर आके मौलवी साहबा गल सच्ची है, कमियां साढ़े बच ही ने, मुस्तफा का दीन सच्चा है। नबी पाक तशरीफ लियाए दुनिया से, हजूर के आन तो पहले जमाना जहलीयत का सी, इवें औरतां बेपरदग फिरदियां सन, इवें मेरे भरावो मां ते बाप की कोई कदर नहीं सी। मेरे सोहने नबी आए, मेरे मदनी करीम आके धियां का मकाम भी दसिया, लोकां धियां जिहड़ियां सन खूहां दे विच या अबताहो या अबताहो आवाज़ां मार दियां सन कि अब्बा साडे साहिब गल साडी सुन ले, ते धियां जिहड़ियां सन उहनां कोल बैठ के नप्पणे। वाह मदीने दे ताजदारा, सोहने नबी आए ते मेरे आका फरमाया वो धियां रब की रहमत है, पुत्र रब की नेमत है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मदनी करीम आका नूं चार बेटियां दित्तियां ने, चार, और बालूरां नूं सबक दित्ता दस्से जिहड़ा दो बेटियां तों बाद परेशान होण लग पैंदा है, पूरा बिछा लैंदा घर, रिश्तेदार आके मनुख वास्ते आ जांदे अफसोस करन वास्ते। अफसोस है तेरे घर तीन बेटियां हो गईयां ने, चार बेटियां हो गई ने, पुत्र कौन ही होया? अरे धी भी रब देंदा है, पुत्र भी रब देंदा है, पर मैं ते आज दुआ करना वा, मैं ते हूं दुआ करना वा महफिलों में, अल्लाह जिवें असीं धीआं दी इज्जत नूं बर्बाद कर बैठे हां ते कर रहे हां, शाला धीआं किसे नूं देवी ना, क्यों ओ जमाना जी जहलियत दा फिर जिवें उदों बेपरदगी आम हो गई सी, अज तुसीं अपनियां निगाह नाल वेखदे हो बेपरदगी किवें आम होई पई है। इवें तियां रब की रहमत है, प्यो रब की, आ पुत्र रब की नेमत। ते मेरे मदनी करीम आका फरमाया मां जन्नत है ते प्यो जन्नत का दरवाजा है, मां जन्नत है, अल जन्नत तहत अक्दम महल, जन्नत मां के पैरों थले ना, ते जन्नत ता लभनी है जे मां राजी हुई, ते जे प्यो नाराज हो गया दरवाजा ही बंद हो गया ते जन्नत वड़ सकदे, फिर दोवें चीज दोवें सानू राजी करना पैने ने, अम्मा भी राजी करनी पैनी है, अब्बा भी राजी करना पैना, पर अज असी अपनी बीबी राजी करने आ, तवज्जो नहीं फरमाई, अज असी ने बीबी राजी होनी चाहिए, अम्मा तू जिथे जो नाराज होनी है तो हो जा, प्यो नाराज होना तो हो जा, इन्हें उत्ते मोहर लगे मियां मोहम्मद बख्श ने सुनावा, उची बोलो जरा सुभान अल्लाह। मियां साहब आज फिर खड़ी रूपी कश्मीर तर्जमा नहीं करते, वो फरमाते ने मां ते प्यो जे दोवें जहन्नम तू डरावो जन्नत दी खुशखबरी देवो, सुभान अल्लाह, जन्नत दी खुशखबरी देवो जहन्नम तू डरावो। इधर देखो मेरे मुसलमान भाइयो, ओए जन्नत तू कैसा चलो जाओ दसा खुशखबरी सुनागे, अमर सोने करांगे, नमाज नहीं पढ़ांगे, रोजा नहीं रखांगे, जाएंगे, बेहजाई छटा गए,
असी अपने जन्नत दियां खुशखबरियां ये नहीं कि असी अपनी मर्जी नाल जो चाहिए करिए, असी अपनी मर्जी कर सकते। इधर वेखो, मैं एक मिसाल देना, ऐ जिसम दी जिसम किन्ने बनाया है अल्लाह ताला ने, मैं एक मिसाल देना, मसला समझाना। इधर वेखो, मैं तुहानू झटकियां गल्लां सुनाना पिया, मसले समझा रहा, तकरीर नहीं कर रहा, तबलीग के अंदाज में दसना। ऐ मेरे को मोबाइल है, ये जिन्हें मोबाइल बनाया मैं इनू बनाया नहीं, मैं इनू चला रहा, इन दे विच दो जगह रखिया ने, एक जगह तो सिम पैंदी है, एक जगह तो मैं तुहानू जिहड़ी मिसाल देनी है जनाब ने किसी पास सुनी नहीं होनी, मैं दावे नाल गल करना। इधर वेखो, एक जगह ने रखी है सिम पाने वाली, एक जगह रखी है मैमरी कार्ड वाली, जिथे मैमरी कार्ड और जगह रखी उत्थे मैमरी कार्ड ही पाना पैना है, जिहड़ी सिम वाली जगह ने रखी उत्थे सिम ही सानू पानी पैनी है। आपां कभी असीं बड़े वड्डे चौधरी होने, असीं लंबरदार हाँ, असीं चौहान हाँ, असीं मार हाँ, असीं पटियार हाँ, असीं बड़े उच्ची बरादरी साडा तअल्लुक है, हालांकि बरादरी नाल बंदा वड्डा नहीं हुंदा, मुस्तफा दे दीन नाल वड्डा हुंदा है। लेकिन अजकल दौर में तुहानू दसना पिया जो सूरत हाल बनी पी है, मैं बड़ा वड्डा चौधरी हाँ, मैं अज तो बाद जिथे मैमरी कार्ड पैंदा है इत्थे पानी है सिम, जिथे पैंदी है सिम उत्थे पाना है मैमरी कार्ड, ते इन्ने ते कोई चलना, कोई फोन आना ना कार्ड चलना है ते ना सिम, इवें क्यों? क्योंकि आपां जिन्हें बनाया उनका उल्ट किया है, बनाने वाले आख्या सी जिथे मैं आख्या उत्थे ही सिम पानी पैनी है, तू मेरी मुखालफत क्यों की है? जिमें मैं आख्या सी, जिमें मैं बनाया सी, इहदे विच एक मैं निक्का जिहा कागज़ भी रखिया सी, उहदे उत्ते सारा कुछ लिखिया सी भी सिम कित्थे पानी है, मैमरी कार्ड कित्थे पाना है, चलान दे सारे वल उहदे विच मैं दस्से सन, ते तू अपनी मर्जी जिहदे इहदे उत्ते निक्के जिहे मोबाइल उत्ते अपनी मर्जी कीती है, मोबाइल नहीं चलिया। मैं होर मिसाल देना, गड्डी कारीगर ने बनाई है, उन्हें एक टैंकी रखी है तेल वाली, एक टैंकी रखी है पानी वाली। आप कभी अजकल का, क्योंकि अजकल गंजिया की वो बल्ले दल्ले की इन्हों की हुकूमत, क्योंकि भाइया ना वजीर आला इन्हों का वजीर आजम उन्हों का, तो चलो भाइया तेल ना बड़ा महंगा किया है, हूँ देना लालच दे के पांच सत्त थले करते रहे थे कट्ठा फिर भी उत्ते, तो तेल बड़ा महंगा, चलो अज आप करने आप दोवे टैंकियों पानी पा गुजारा कर लें, तो गड्डी चलनी क्यों क्यों नहीं चलनी भला? जिन्हें गड्डी बनाई सी उन्हें आख्या सी भी इत्थे तेल पैना है, इत्थे पानी पैना है, जिथे पानी पैना उत्थे पानी ही पाना पैना, जिथे तेल पैंदा उत्थे तेल ही पाना पैना, गड्डी तां चलनी है। मैं कोई मिसाल देना, ऐ मेरे सामने मैं के ऐ भाई यारी मैं मोबाइल जिहड़ा ना साउंड, ये भाई यारी चलाने वाले ने, बनाने वाले नहीं, ये भाई यारी चलाने वाले ने, बनाया किसी होर ने, मैं अगों ने दसिया इं चलाना है, ये उवें चला रहे ने, मैं उहदे उत्ते थोड़ी जी अपनी मर्जी की है, ए निके जे मैक उत्ते मैं थोड़ी जी अपनी मर्जी की है, बंद हो गया है। लो मैं हूँ इन उत्ते फिर अपनी मर्जी कर लेना, चल पे है बिला मिसाल तुलसी, तवज्जो हज़ारों मिसाल ने, मैं थोड़ी जी मर्जी इन उत्ते की है, निका जहाँ ने पुरजा लाया भी इतों बंद कर दिया जी, इतों चला लिया जी, मैं अपनी मर्जी की है, मैं आख्या भी इन थोड़ा पिछे करना वा चलता रहेगा, ये बंद हो गया, क्योंकि उन्हें लाया ही इसे वास्ते भी इतों बंद करना है, इतों चला रहा है। बिला मिसाल तो मुसीबत जो मिसाल के जनाब रख लगा वा, जनाब के तोते उड़ जाएंगे, इधर देखा जे निकी तो निकी चीज जी कारीगर ने बनाई है, तो वो बनाने का कोई मकसद है? गड्डी बनाई है सफर करने वास्ते, गड्डी ना चले तो गड्डी का मकसद तो फोक हो गया, ए साउंड लाया चलाने वास्ते आवाज तुहाडे तक पहुंचे, जे ना चले तो मकसद तो फोक हो गया। हुण ईमानदारी दसो, हर चीज़ का मकसद है, जिन्हें चीज जी बनाई है जिवें उन्हें बनाई है उवें ही चलानी पैनी, असीं अपनी मर्जी दे उत्ते कर सकते, जरा मुँह च बोलिया जे सिर ना लाया जे मुँह च बोलिया, मैं मसला समझाना है, असी इहदे उत्ते अपनी मर्जी थोड़ी जी की है, तो इन्हें चलना नहीं, जिवें जिन्हें जिस कारीगर ने बनाया है उन्हें दसिया इन इंज चलाना है, जिवें उन्हें आख्या सानू उंज ही चलाना पैना, तां इन्हें चलना है। मोबाइल का एक बटन उन्हें सावा रखे, एक एक जनाब लाल रखे, लाल तो मुराद दे कट दे मैं फोन नहीं सुनना, तो सावे तो मुराद भी नपला तो गल हो जाएगी। हुण इहदे उत्ते आपां मर्जी कर लईए, फिर आपां लाल नप के सुन लैने आ, तो इन्हें तो कोई नहीं चलना। एक मिसाल होर देना, आ ट्रैक्टर है, ट्रैक्टर आप कहने मैं बड़ा वड्डा चौधरी हाँ, जी सीट उन्हें बहन वास्ते बनाई है ना, मैं अज तो बाद उत्ते बह के नहीं, मैं बड़ा फनकार ड्राइवर हाँ, मैं अज तो बाद ट्रैक्टर चलाना सलंसर से बह के,
सलाम सर उत्ते बह के मैं ट्रैक्टर चलाना है, ट्रैक्टर चल जाएगा। अच्छा छोटी जी छोटी चीज जी है ना, जिस कारीगर ने जिस कारीगर ने जेड़ी चीज बनाई है जिवें उन्हें बनाई है उवें सानू चलानी पैनी है, उहदे उत्ते आपां थोड़ी जी मर्जी करिए ते उह चीज चलनी। अच्छा ईमानदारी दसो तेनू मैनू भी किसे बनाया है? किने बनाया है? अल्लाह ताला ने। हुण आपां के मौलवी साहब अखां मेरिया मर्जी मेरी, कर मेरे मर्जी मेरी, जबान मेरी मर्जी मेरी, जिसम मेरा मेरी मर्जी, मेरा जिसम मेरी मर्जी, मेरा जिसम मेरी मर्जी, ये बंदियां भी नारे मारे कुड़ियां भी नारे मारे, और आखा साडा जिसम साडी मर्जी असीं किवें चाहिए उवें करिए। अल्लाह ने कुरान ने दस्या है अपनी मर्जी नहीं करनी, जिहड़े रब्बुल आलमीन ने तैनू ए अखां दित्तियां ने, जिस मालक ने अखां दित्तियां ने मर्जी नहीं ओह चलनी है, जिस मालक ने कन्न दिते ने मर्जी नहीं ओह चलनी है, जिस रब ने नक्क दिता है मर्जी नहीं ओह चलनी है, जिस रब ने जबान दिती है मर्जी नहीं ओह चलनी है, जिस रब ने हाथ दिते ने मर्जी नहीं ओह चलनी है, जिस रब ने पैर दिते ने मर्जी नहीं ओह चलनी है। असीं अपने जिसम उत्ते अपनी मर्जी नहीं कर सकते। जिहड़ा मुसलमान मोमिन है ओह आखेगा मौला मर्जी भी तेरी। फिर आप आखिए साडा मूह साडी मर्जी, नाराज ना हो जाए उची बोलो सुभान अल्लाह। आप आखिए मौलवी साहब साडा मूह साडी मर्जी, असी मनाइए ते रखिए जो मर्जी करिए रखा नारा, असी ये नहीं कह सकते साडा मूह साडी मर्जी। मूह अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बनाया है, मर्जी मेरे रब दी है, की मर्जी है रब दी मर्जी है आवे रब की मर्जी है आवे, मुसलमान की मर्जी है जावे। एवें एवें भाई अशरफ साहब की ना दस भाई अशरफ अशरफ भाई साहब मिलाद एवें दा सुनिया कदी? ये मैं कुछ दसना चाहना ना, जदों आउंदा साल मिलाद तू करावे ना ते तेरा चेहरा इंज फब्बिया होना चाहिए है, फिर तेरे मिलाद का मकसद पूरा होना ही। इनिया देगा भी तू भरिया मेरा भरावा पकाइया ने, इन्ना लंगर इन्हें दोस्तों वास्ते पकाया है, ये मुल तद पूरा होने जो तू अपने चेहरे को मुस्तफा के चेहरे वर्गा बना रहा है। बनाएगा कि नहीं? सुभान अल्लाह। हाथ खड़ा करके उठ के चले ना बंदियां दस के मैं उहदे साले इंशाल्लाह दाड़ी रखी होगी। नारा तकबीर, नारा रिसाल, नारा तहकीक, नारा गौसिया। बैठ जाओ सोनियो, मौलवी की तकरीर बंदा सुने। इधर वेखो प्रभा मेरे वेखे जी मेहरबानी, फिर थोड़ा वक्त दे दो। मौलवी की बंदा तकरीर सुने, तकरीर कबर दियां कंधां तक नहीं भुल सकती। हुण जदों तुसीं मनावोगे मेरी तकरीर जरूर याद आनी है कि मौलवी साहब ने आखिया सी रब की मर्जी है आवे ते मेरी मर्जी है जावे। ताब सैयद अल बकारुद्दीन फतावा वकार बकारुद्दीन ने फतावा बकारुद्दीन ने फतावा बकारा के अंदर मैं तीनों जिल्दों के अंदर मुफ्ती बकारुद्दीन ने एक फतावा लिखे है, दूसरी जिल्द के अंदर उन्हें फरमाया है कि जेड़े दाड़ी मनाते ने ना वो नाई आता है। इधर देखो नाई नू जाके चौधरी साहब आते ने, ओए राजा आंदा जी आखे मेरी घर आके मुननी हूँ। आंदा ठीक है जी मेहरबानी। तो जिहड़ा गरीब माड़ा बेचारा वो जाके मनवा आंदा है, पर जिहदी घर आके मुननी जावे पल्ले कख नहीं रहिंदा। मैं इशारा मारिया मन तक तवज्जो नहीं फरमाई। सुभान अल्लाह। जिहदी घर जाके मुननी जावे उहदे पल्ले नहीं रहिंदा। आंदने ने मेरी घर आके मुननी है मैं तेरे नाल निबड़ लवांगा, तू मेरी घर आके मुन्नी है। जिहड़ा बहुता वड्डा चौधरी है आंदा मेरे घर आके मेरी मुन्नी, वह घर जाके मनवा लैंदा है। हुण जदों दाड़ी तुसी मनवानी है तुहानूं फट मेरी तकरीर याद आ जानी है कि मौलवी तकरीर कीती सी रब की मर्जी है आवे, रब की मर्जी है आवे। तो मैं तो रब के खिलाफ पिया करना वा, मैं आधा किदे नाल लाई बैठा। बंदा आधा नहीं तू हाले इन्ने जोगा नहीं कि मत्था साढ़े नाल लाया ही। आ नहीं माड़े बंदर चौधरी
ओए तू साडे नाल मत्था लाया है, तू साडी चीची विंगी नहीं कर सकता, तू साडे नाल मत्था लाया है, तुसा कदी तन्हाई अंदर बह के सोचिया जे आपा मत्था रब्बुल आलमीन दे नाल लाई बैठे हां, रब दी मर्जी है नहीं मनानी, आपा तो सरकार मनाई बैठे हां। हुण ए दसो मिलाद वधदा जांदा है अमल क्यों घटदा जांदा है, दिन ब दिन चंडियां वध गईयां मौलवियां इन्ना मिलाद दे उत्ते तवज्जो आवाम दी दलाई है इन्ना, जिदे घर बेचारे घर एक टाइम पकदा है एक वक्त नहीं पकदा उन्नू वी आंदे ने मिलाद कराते जी सख्ती दूर। हुण इह नहीं उन्नू आखना वी तू अपने बच्चे नू रोज़ी कमा के जिहड़ा आ गया कमा के खवा माड़ा बंदा है तेरा मिलाद ही मिलाद है, बस तू नबी पाक दी शरीयत नू मान ला तेरा यही मिलाद है। हुण कैसी गल है कि नबी लाजपाल करीम माका दी मिलाद दिन ब दिन। अच्छा ये दसो जिन्हें हुण मिलाद हो रहे ने इन्हें मिलाद अज तू कोई 10 साल पिछे है सन, मिलाद वधदे जा रहे ने। अच्छा जिन्हें अज तू ए हाजी साहब बैठे ने ए सफेद रेश वाले बुजुर्ग मेरे बाबा जी सच्ची दसिया जे अज तू 10-15 साल 20 साल पहले लोगों के सिर ते पगां ज्यादा सन कि हुण, पहला उदों लोगों के चेहरे ते दाड़ियां चौखियां सन कि हुण, उदों चौखियां सन ते उदों मिलाद थोड़े सन, हुण मिलाद वध गए ने ते अमल क्यों घट गया है। दाड़ियां मनाने वाले दिन ब दिन चौखे होंदे जांदे ने, सिरों नंगे बोधे बाहन वाले चौखे होंदे जांदे ने, फिर आंदे जिवें दी अंग्रेज दी कटेंगे साडी भी उवें दी करी अगू नाइयां तां मुफ्ती बुखारो देंगे लिखे है फरमाते नाइयां दी कमाई हराम है क्यों, वो फरमाते इस वजह तू कि ये जाके नबी पाक दी सुन्नत नू मनांदा मन हुंदा है। मैं उत्थे गया वा अपना पाक पतन शरीफ उत्थे साडा एक संगी है उन राजा है नाई उन्हें अपने हमाम दे अगे वड्डा सारा एडा चार्ट उत्ते लिख के लाया है इत्थे दाड़ियां नहीं मुनियां जांदियां इत्थे सिर्फ सुन्नत दे मुताबिक बाल कट्टे जांदे ने। अज तुसीं जिहड़े हमाम ते चले जावो उत्थे 20 बांदरां दियां तस्वीरां टंगियां ने, कोई कहिंदा मैनूं इंज दा बना दे, कोई कहिंदा मैनूं इंज दा बना दे, कोई कहिंदा मैनूं इंज दा बना दे। आपां जाणे आ रसूलुल्लाह दी महफल करान वाला नबी पाक दा परवाना हजूर दा दीवाना आशिक जांदा पुत्तर नूं लै के आंदा है मैनूं नबी पाक दे सेर वाली जिहड़ी ओह चीज़ ना हजूर दी सुन्नत वाली मैनूं ओह सोहणी नहीं लगदी, मैनूं आह भी चीज़ चंगी नहीं लगदी, तूं इंज कर जिहड़ा आह बडावा बनिया पिआ ना इस सूर वर्गा मेरे पुत्तर नूं बना दे। अफसोस ऐसे बंदे दा कोई मिलाद नहीं, क्यामत दे दिन ऐसा मिलाद बूथे दे बजेगा, क्यों मिलाद अगे नहीं नबी पाक दे सुन्नत तरीका अगे ने। सुभान अल्लाह तवज्जो है अगे नबी लाजपाल करीम आका दा सुन्नत दा तरीका अगे ने, मिलाद अगे नहीं मिलाद वधदे जांदे ने अमल घटदे जांदे ने। तू मिलाद एक भी ना कर, तू कह के मेरे नबी ने हराम तू मना कीते माई तू बाद हराम खाना, मेरे नबी सूद तू मना कीता मैं सूद खाना नहीं, मेरे नबी दा हुक्म है अल्लाह दा कुरान भी है धियां नूं पर्दे कराओ ते मैं आज तो बाद अपनी धी यूनिवर्सिटी कॉलेज दे अंदर कल नहीं। सवेरे गिन के दस्से जे भला किहड़ा आंदा वी हुण आंदे पे उहनां नहीं, सवेरे रक्षे वाले जा के टी करनी है ना उन्हें मौलवी साहब तैयार है, मौलवी साहब आखना मेरी भी लै जा तैयार है, चौधरी आखना मेरी भी लै जा तैयार है, लंबरदार ने आखना मेरी भी लै जा तैयार है, तैयार करके खुशबू लगा के साफ इस्त्री कपड़े पुआ के मेकअप करा के अपने हाथी रक्षे वाले नु दे आउने आ, रक्षे वाले लै जा किड्डा समझदार ते सियाणा ओ बंदा है जिहड़ा अपने हाथी अपनी इज्जत नु टोर आउंदा है। ओए इज्जत ते ऐसी चीज है आसमान जमीन रल जान मुसलमान दी इज्जत दा मुल नहीं पूरा हो सकदा। एक वेला ओ सी जदों मुसलमान अपनियां बेटियां नूं परदे दे विच रखदे सन, अज तू 20 साल पिछे चला जा बल्कि 1980 दे विच तुसीं चले जाओ, 1880 दे विच स्कूल ते है ही कोई नहीं सी ना, जाओ तरीखां पढ़ो ऐ जिन्ने हुण बुजुर्ग फरमांदे ने जिस रोड दे उत्ते गड्डियां ना चलदियां होन कदी उत्थे पेट्रोल पंप बने, जिथे गड्डियां दी आमदो रफ थोड़ी होवे उत्थे पेट्रोल पंप बन दे,
नहीं, पेट्रोल पंप उन्हां रावां ते चौखे बनते ने जिथे ट्रैफिक चौखी हो। अज तू 10-20 साल इन्ने स्कूल है सन जिन्ने अजकल प्राइवेट खुले पे ने, हैं जना दे अड्डे। तुहानू की पता है मैं उहदे विचों निकल के आया, मैं खुद एक टीचर सन। हाँ जी, मैं नाले दरस निजामी का कोर्स करता सा, नाले पढ़ाता होता है। फजल आम चिश्ती का भला हो, मुफ्ती फजल आम चिश्ती का भला हो, जिन्होंने चंद साल आखरी उन्होंने कोल ला बैठे हैं, तो जिन्होंने साड़ी सोच समझ बदल छड़ी है, जिन्हें आके दसिया कि पास तुर पाए हो, तुम शेर साजे ते शेरों के पुत्र साजे, तुम कि भेटा तो गिदड़ों के नाल रल गए जे। ये मुफ्ती फजल आम चिश्ती साहब आके दसिए, तहकीक की दुनिया के पूरी रूए जमीन के इको ना तहकीक का है जिन्हों मुफ्ती फजल आम चिश्ती याद है। जाओ कोई गल मुफ्ती फजल आम चिश्ती साहब मेरे उस्ताद दे मोहतरम, उन्हां दी एक गल कोई रद्द कर दे वे, साडी धौन वाड़ के कुत्तियां के पा दिया जे। ये कैसी गल है, ड्रामेबाजियां दारा भाई यादरे दे दरबार फौजदारे बंदे विच नसे होए, 50,000 ते 80,000 मैनू दिओ, कोई फलाना मरासी उहदे कोल फलाना असी ते फलाना कोई दल्ला बनिया फिर बगैरा ते कंजर। मैं तुहानू दसना चाहना वा जिहड़ा मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी शरीयत पाक दे नाल धोखा कर रिहा वे, आया इमरान मरासी नहीं जिंदी अगले दिन इत्थे तुहाडे टारी बड़ी वड्डी महफल होंदी ते आउंदा है, उहदी तकरीर तुसीं सुनी होनी है, बड़ी मशहूर है। आखे साडे बाबे उह भाबियां नूं आउंदा है, भाबियां नूं आउंदा है, तुसीं किहड़े पासे लगे फिरदे जे, भाबियां नूं चैलेंज करके आउंदा है, तुसीं कुरान पढ़ पढ़ के लोगों नूं गुमराह करदे जे, साडे बाबे ढोलकियां वजा वजा के मुसलमान करदे ने। अगर ना हो तो मेरी जबान बढ़ दिया जे, जाओ बुखारी मुस्लिम की हदीस ना हो तो मैं मुजरम हाँ। मेरे नबी लजपाल करीम आका फरमाया, जिन्ने मुसीकी आलात ने ढोल चमके बाजे पटाके बेहयाई के बगैर दी, ये सारी मेरे रब ने मेनू तोड़ वास्ते कहे है, जोड़ वास्ते नहीं। नबी पाक दे मिंबर ते बह के 50,000, 70,000, 80,000 लैन वाला उठ के कह दे वे कि जनाब ढोलकियां, ओए साडे बजुर्गां ने ढोलकियां नाल मुसलमान नहीं कीते, एक निगाह उठाते सन तो मुसलमान कर छड़दे सन। बाबा फरीद रहमतुल्लाह तआला कोल बंदा आया है, अर्ज करता हजूर है सी हिंदू अंग्रेज, आपने फरमाया की करना है तू, आंदा जी मैं इत्थे वजीफे कर करके चिल्ले कर करके इत्थे पहुंचिया, हर गल नफस दे खिलाफ करनी चाहिए। आपने फरमाया तेरा नफस साढ़े दीन दे बारे की आंदा है, बोलो ना सुभान अल्लाह। हुण जे ते आंदा भी तुहाडे इत्थे भी खिलाफ यानी कि मुखालफत करता है खिलाफ है, तो फिर उन्होंने अपना छड़ना पैना सी, नबी दा दीन मनना पैना सी। आंदा जी हले इत्थे मुखालफत नहीं सू कीती, आपने इंज करके निगाह करदा करदा इंज निगाह उहदे चेहरे ते पाईए, तड़प के थले डिगा, जदों उठिया है आंदा हाथ वधाओ तो मुसलमान बनाओ तो नबी का कलमा पढ़ाओ। आपने फरमाया होया कि कहता हजूर हूँ इन्हें मुखालफत कर ली, इन्हें आख्या जी हर पास कर छी तो इतने भी कर, अपना छड़ तो मुसलमान हो गए नबी का कलमा पढ़। पाक पतन दिया ओए रंग सारा चुनरी रंग मिसकीन दी, पाक पतन दिया ओए रंग सारा चुनरी रंग मिसकीन दी, रंग हो खास मदीने दा, रंग हो खास मदीने दा, जिंदाबाद शफी लजपाल। जाओ मैं चैलेंज एक होर तुहाडे
तौली सवार रख लगा रूह जमीन ते कट विखाया जे जाओ जिन्ना पर्दा जिन्ना पर्दा इस गया कुदरत दौर च मैं पासी पांच भाइया अलहमदुल्ला पांच भाइया रब दे फजलो करम दे नाल पंजे भाइया दे सानू जेड़ा साडे मुर्शद करीम ने जदों हत्थां विच हाथ दित्ते ने उन्हां दस्सिया पुत्र हर ओ रिश्ता जिहदे नाल बीबी दा निकाह हो सकदा है जिन्नू गैर महरम आंदे ने जेड़ा महरम है महरम केड़ा है जिहदे नाल कदी भी किसे सूरत विच भी निकाह नहीं हो सकदा फरमाया उहदे को पर्दा कोई नहीं जिहड़ा गैर महरम है चाचे का पुत्र ताए का पुत्र मासी का पुत्र फुफी का पुत्र ये सारे गैर महरम ने इन्हां नाल बीबी का निकाह हो सकदा है ये सारे तो पर्दा करना है असी पांच भाइयां साडे घर मेरे दरस दे विच मेरा एक भतीजा पढ़ता है दस सालों की उम्र है वह साडे घर नहीं जा सकता सुभान अल्लाह थले मेरा मदरसा तो मेरे रहिश है सुभान अल्लाह वह मेरे घर नहीं जा सकता मेरा सक्का भतीजा असी पांच भाइयां मेरे बाकी जो चार भाई ने साडे घर नहीं जा सकते जाते हैं लेकिन मेरे घर के परदा करते हैं परदे हो जाते रूह जमीन तो फिर के देख लो अगर इन्ना परदा किसी पीर का हो तो मैं नीवी जगह पर पा दें सुभान अल्लाह असी जी जमदी बची है ना जमदी भाई इस्ताखार साहब जानते हैं जी सा जमदी बची है ना असी उन्होंने टोपी वाला बुरखा पवाने टोपी वाला बुरखा मैं तो जो इतने क्योंकि भाई साढ़े नवे सन जो मैं इतने आया वहाँ मेरा दिल बड़ा दुखी है मैं थोड़ी देर इतने बैठा वहाँ मैं उन्हें मस्जिद चला गया असं मस्जिद जाके बैठे रहे खाना भी असं उत्थे खाधा इंशाल्लाह मेरे भाई मैं जाकर कुरान की आयतें दसनिया ने हाले मैं तुहानू थोड़ा जहा मकसद मिलाद का मकसद दसिया है मैं हाले नबी का मिलाद तो तुहानू सुनाना है तवज्जो है ना मेरे भरावो इंशाल्लाह उल अज़ीज़ एक ही मेरे भाई अशरफ साहब वेख्या जे इंशाल्लाह मैं जिन्या कुरान की आयतें पढ़ागा यार होवे नबी का मिलाद तो फिर अमल ना हो काश के मेरी कही हुई बात तेरे दिल में उतर जाए आँधी बार देखिया जे ए मेरे भाई साहब अपने घर वालों भी पर्दा कराने जिनिया मेरिया धियां भैन बेटियां मेरी मावं इज्जत वाली बयान मेरा सुन रही ने मैं उन्होंने सामने एक गल रखना चाहना थोड़े तो सामने एक गल रखना चाहना सुनावा एक नबी का फरमान उच्ची बोलो तेरा सुभान अल्लाह मेरे मदीना जपाल करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मेरे आका दा मजमाज करके लगा होया मस्जिद नबवी शरीफ का माहौल है मेरे सोहने नबी फरमाया बड़ी जिम्मेदार ने गल करना चाहना अहकामे पर्दा मेरी लाइब्रेरी मौजूद है उन्हें दर्जा के मन रवायत मौजूद है अजीजा ने ग्रामी कदर मेरे नबी लाजपाल करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया साहबा मैं कहना आका यार प्यारे होंगे जब तेरे गिर तेरे यार प्यारे होंगे उसे बदल कौन कर सकते जब नबी लजपाल करीम आका बैठे होंगे चार मेरे साहबा बैठे ने मेरे सोने नबी फरमाया साहबा केरी
बैठे ने जिन्हों ऊंची शान वाले अबू बकर सदीक भी बैठे सन, उमर भी बैठे सन, उस्मान भी बैठे सन, मौला अली भी बैठे सन, मौला अली शेख दा उठे दे उठ के जिन्हों हाजियां जिन्ना हाजियां मदीना शरीफ देखिया तवज्जो है और जिन्ना हाजियां काबा शरीफ देखिया काबतुल्ला उन्होंने पूछो मैं अपनी अखां नाल देखिया है जिस वेले जनाबे मर पैदा उस बसन जनाबे मर बाबर सलाम जुदा खड़ो हो जाए बाबर मक्की दरवाजे विच निकली दे उस वेले ओ दरवाजे नाल बिल्कुल बाबे जबरील बाबे जबरील दे नाल बाबू निसा है बाबू निसा दे नाल बिल्कुल बाबे जनाबे मर बिलाल है ओदे नाल हजरत बाबू निसा सजदादारा पाक दा घर सी मौला अली शेख खुदा रजी अल्लाह तआला दा मौला अली उठे ने अपनी जुत्ती पाई है घर गए ने दरवाजा खटखटाए अम्मा जी दरवाजा खोले आए अंदर दाखल होए ने चेहरे ते परेशानी मेरे लिखा जे चेहरे ते परेशानी के आसार ने मेरे नबी पाक सुनी लखते जिगर हजरत जहरा पाक फरमा दिया ने या अली ए ते दसो क्यों परेशान हो की गल है मैं थोड़े चेहरे ते परेशानी के आसार वे नहीं पाया मेरे पाक अली ने अर्ज की फरमाया जहरा अज नबी सोने सवाल किया है ए दसो सारे नालों आला अफजल बीबी केड़ी हुंदी है सारे नालों अफजल ते आला बीबी केड़ी हुंदी है तवज्जो आप फरमावन लगियां ए केड़ी गल है इत्थे मैं दसनी हां बोलो ना सुभान अल्लाह आ फरमान ने बीबी जी मैं इस वजह तू आया वा मैं कह चलो चलना वा मैं बीबी पाक को इसका जवाब लेके आना वा जिन्ना ने तलीम नबी दी गोद विच हासिल की थी ओए बेटियां वाले ओए हर बंदा थियां वाला है मेरे नबी दसिया बेटियां वाले हो जिन्हें मैं मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बेटी नू अपने घर में रख के अपनी गोद में बिठा के दीन की तालीम दी है तुसी भी अपनी फुल्लां वर्गियां बेटियां नू ओए कालजा दी जीरत ना बनाया जे ओए यूनिवर्सिटी दी जीरत ना बनाया जे ओए स्कूलों की जीरत ना बनाया जे ओए किन्ने किन्ने पूरे चौकों में लोग खड़ो के देखेंगे उन्हां दे सामने अपनी धी भैन ना जान दिया गे ओए पूरी नजर ना पैन दिया जे जेने मैं धी घर में रखी है हालांकि जमाना भी पाक है जमाने में रहने वाले सहाबा भी पाक ने अच्छा ये दसो नबी सोने दुनिया तशरीफ ले आए ने हजूर दे आन दा को मकसद है सी ना नबी सोने आके सानू तरीका का पाक दसे है लकद कानल कुफी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया मेरे नबी दी जिंदगी तुम्हारे वास्ते बेहतरीन नमूना है जिवें मेरे नबी ने अपनी बच्चियां दी परवरिश की थी इंज करियो तवज्जो है रापाने भाई उनकी धी जी तो 50,000 लियादी है मैं भी बिच लुआवगा तो 50,000 तेन पता नहीं 50,000 किमें आना घर इज्जत नहीं बचनी हम मैं तेरे सामने फरमान नबी का रखा लगा हजरत अली पाक फरमान ने इस मसले वास्ते हाजिर होया बीबी पाक फरमान ने एक कड़ी गल मैं दसनी हाँ उची बोलना सुभान अल्लाह कुछ ऐसे मसले होंगे ने बीबिया को पुछ लेते परेशान नहीं होना अज का बंदा जरा ना मेरे नबी लाजपाल करीमा का खुद हजरत उम्मुल मोमिनीन अम्मा आयशा पाक दे नाल खुद हाथ बढ़ा देंदे सन अज दा बंदा बीबी दे सिर नू पीड़ होवे ना ते उहदा क्योंकि उहदा हम सफर है उहदा साथी है ओह माड़ा जिहा उहदे सिर नू दबा देवे ना आंदे ने हूं थले लग गए चले गए थले ही लग गया है क्यों आखे बीबी नाल काम करांदा ही थले ही लग गया है मैं क्या सरकार तुसी पूरी यहूदी दे थले लगे पिया जे बीबी थले लगे जे करी आए बारी गल है
तवज्जो नहीं फरमाई। फरमाने ये करी गल मैं दसा हूँ बीबी जहरा पाक जेड़ी ते मेरी धी भैन बेटी मेरी तकरीर सुन रही है, मैं हाथ बन के आखांगा ओए बेटियो मेरिया भैन ते मेरी मुसलमाना मामो सुन लवो, जहरा पाक का जवाब सुन लिया जाए तो अमल भी कर। बीबी जहरा पाक अली पाक की बार गल जद कर रहे अली जाओ मेरे अब्बा जी को जाके आखो सोने अफजल बीबी आला बीबी ओए हुज्जत इस्लाम इमाम गजाली अलैहि रहमत इहया उल उलूम विच भी लिखिया वे अतबर मसबूक फी सजर उल मुलूक ओदे विच भी लिखिया वे अफजल ते आला बीबी ओ हुंदी है जिने ना गैर मर्द नु वेख्या होवे ना गैर मर्द ने उस बीबी नु वेख्या होवे अफजल बीबी ओ ही होवेगी। मैं थानू पूछना चाहना जो सारिया धिया भैर जड़ी परदे लुकदी जाएगी शान। अच्छा एक तो दसिया जे इधर देखो मैं तुम्हें एक होर अकली दलील देन लगा, जेड़े जिसम के उत्ते जेड़े जिसम के उत्ते कपड़ा होवे उतू जिसम काला होंदा कि चिट्टा बोलिया जे चिट्टा होंदा ना। अच्छा तुम वेख लिया जे अपने आप को वेख लिया जे कपड़े लाओगे ना वेख लिया जे तुहाडे तुहाडे बाजू जिथे कपड़ा होगा चिट्टा होगा। हूँ हर बंदे दी इस वक्त कोशिश है कि मैं चिट्टा होवां। जेडे साडे मौलवी ते पीर ने ना मैनूं बंदे गल सुनाई उन्हें कहा जी मैं अपने पीर नूं ना खैरुल आबाद कह आया मैं उन्हें छड आया ते तुहाडी फिक्र लिया गया। मैं कहा वजह की बनी है आंदा जी मैं एक दिन गया मैं आख्या पीर साढ़े ते बड़ा नूर बरसदा है आखे मैं उहदे हुजर ते वड़िया ना ते इन्नियां क्रीमां पईआं जिहड़ियां रात नूं ला के सौंदा सी। हाँ जी मौलवी भी जाके उत्थे तैयार हुंदे ने मौलवी जाके हमामा विच तैयार हुंदे ने सरकार तैयार होकर फिर जाके बहिंदे ने उत्ते बलब लवांदे ने। उह आंदा मेरे पीर जिथे बहिंदा सी ना उह सामने उहने ना सुरख रंग दा इक बलब अपने लई करा के लाया हुंदा सी वो जदों क्रीम पाउडर बाबा जहाँ ला के ना तो बाबा चिट्टा जहा बन के तो उत्ते इवें दी आंदे क्रीमां जी निकलियां ने कि वो लाल भी कर देंदियां ने तुहानू पता ही होना है वह इतों गल आई ना गलों दी लाल भी हो जांदियां ने। वो जदों बल्ब सी सुरख लाल वो लाल बल्ब का जदों इंज करके चानण पैना गलों पर तो वह गलां चमकनियाँ तो बंदियां ने आना बल्ले बल्ले बड़ा साडे पीर ते नूर है उरे नहीं सी पता भी ये नूर किहड़े पासिओं आया है वो तो करीमा का नूर सी। आंदा एक बार साडा पीर जिहड़ा सी ना उहने मूँह धोता तो असी मुलाकात की सामने गए ना कि ओखे तो ठीठन बिल्कुल कला असी आख्यो मरी जे मैं पीर दूजे तो वेख करीमा मैं आख्या जे तू करीमा ला के नूर लियाना ना तो असी ऐसे पीर नो चंगे हाँ असी उन्होंने हाथों में हथ देवे जेड़ा ये करीमा तो साड़ी जान छड़ावे तो सानू इवें का दीन सिखावे कि नूर अंदरों हो बहर आ ता वास्ते शरा पाक का मसला है कि जो बंदा चाहता है कि मेरे हुसन में निखार होवे
उस सुबह दे वो पांच नमाज़ा पढ़ के नमाज तहज्जुद दा कोशिश करे। नमाज तहज्जुद जो तो पढ़ेगा ना वो दिया वो दो उस वक्त उनके अंदर नूर आएगा तो नूर फिर वो चेहरे से चमकेगा। हुण इस गए गुजरे दौर में बीबियां ते मर्द मर्द रहा कौन खैर अलामा इकबाल फरमाते ने मार कई दम रह गए कीड़े मकोड़े रह गए मेरे नाल ना लड़िया जे अलामा इकबाल जाके फड़िया जे लाहौर दरबार ते चले जाए जे आखा जे अलामा इकबाल कबर च उठ क्यों लिखियाई अलामा इकबाल फरमाते ने मार कई दम रह गए कीड़े मकोड़े रह गए मार कई दम रह गए कीड़े मकोड़े रह गए शक्लें तू है बहुत मगर इंसान थोड़े रह गए। वहां तो शक्लां तो बड़िया ने लेकिन इंसान आखिर मार कई दम सप तो ठूए न आखिर सप ठूए लगे फिरते हैं हूँ कोई बंदा मैं नज़र नहीं आता हूँ हर कोशिश बंदे की नौजवान की कोशिश मैं चिट्टा होव तो बीबिया भी आने करीम की लाई जिंद चिट्टी हो गए मैं उन्होंने आखाँगा तुम्हें मैं एक कमल देना वा मेरिया मावं भैन तुम ना चादर अपने चेहरे उत्ते पा के रखो तो बाहर जो निकलो ना अपने हम सफर न किधर जावो तो टोपी वाला बुरखा पा के जाया जाए तो चार दीवारी में रहा जाए तो करीम ला की जरूरत नहीं होनी जड़िया करीमा तुम ला दी जे काला फिर कर छियां ने तो जो नबी की शरीयत समझ के अपने उत्ते ना से शरीयत करके अंदर में लुक जावो दियाँ फिर रब इंज का हुसन देगा लोग करीमा लिए सा करते रह जा फरमाई पता चलिया अफजल त्याला बीबी होती है जिहड़ी चार दीवारी दे विच बवे समझ आई है। हुण गल पूरी करा उच्ची बोलो जरा सुभान अल्लाह मौला अली शरीफ खुदा रजी अल्लाह तआला नो जल्दी दे नाल निकले जाके फिर मस्जिद बह गए मेरे नबी लजपाल करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना पाक दी मस्जिद नबवी शरीफ दे विच बैठे देख मेरे देखे जे नबी लजपाल करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबवी शरीफ दा माहौल है सहाबा सारे बैठे ने मेरे पाक नबी हाले पिछले पहने सहाबा हालांकि अली पाक महफिल में उठ के घर गए ने फिर घरों आए ने नबी नूं जान दी भी खबर सी सोने नूं आण दी भी खबर सी क्योंकि साडा की दल है असी इत्थे बह के पढ़िए ते मदीने दे ताजदार सुनदे नहीं ने वेखदे नहीं ने कौन बोलदा कौन नहीं बोलदा किवें करके कोई बैठा मेरे नबी वेख भी रहे ने सुन भी रहे ने साडा की दल हसन हसन जमात दा तवज्जो करायत करिया जे मेरे नबी लजपाल करीम आका फरमाया हां अली दसो असल ते आला बीबी केड़ी हुंदी है मौला अली शेरे खुदा हाथ चुके अर्ज करते ने या रसूल अल्लाह सुने अली दसदा है सारिया नालों अफसर दियाला बीबी होती है जी चार दीवारी में लुक जावे ना उन्हों कोई गैर वेखे ना किसी गैर औरत वेखे ओ आला बीबी है मेरे नबी फरमाए अली ये जवाब तेरा नहीं अली ये जवाब तेरा नहीं मेरे पाक नबी ने अपनी खड़ावा मुबारक पाइया जिन्हों अर्श दसदा सी उची बोलो सुभान अल्लाह मेरे नबी पाक ने अपनी जुत्ती मुबारक पाई सजदा ज़ारा पाक मौला अली दे घर गए दरवाजा खटखटाया ज़ारा पाक ने दरवाजा खोलिया मेरे नबी अंदर गए मेरे पाक नबी ने दिल से हाथ रखिया जे मेरे सोने नबी ने अपनी बेटी का मत्था चुमिया चुम के आखिया बेटा उच्चे प्यो दी धी सए उच्चे प्यो दी धी सए उच्चे प्यो दी धी सए जवाब भी बड़ा उच्चा दे छड़ियाई
बेटा मेरे नबी ने अपनी शान खुद बयान फरमाई है, फरमाया बेटी उच्चे प्यो की बेटी सें, हैं उच्चे नबी की बेटी सें, जवाब भी बड़ा उच्चा दे छड़े। जो इन्नी गल की मेरे नबी सोने फरमाया सहाबा सुन लो, मेरी बेटी ने दसिया है आला बेटी आला बीवी आला औरत वो होंगी है जिन्हें ना गैर मर्द नू वेख्या होवे ते ना गैर मर्द ने उस बीबी नू वेख्या होवे। पता चलिया हर पासी अफजल ते आला बीबी ओ ही होगी जिहड़ी मुस्तफा दी शरीयत नू समझ के ते अमल करके अंदर विच बह जाए। अच्छा मैं अर्ज करता पिया सा, ये तो मैं थोड़ा जहा जनाब नू मकसद दसिया है, हुण मिलाद सुनावा उची बोलो। छोटा जिहा मैं जनाब के सामने एक वाकया रखन लगा, तवज्जो है बे। मीलाद दा नबी लजपाल करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वबारक वसल्लम आप दा मिलाद करना ते उहदे उत्ते अमल भी करना ये कोई छोटी बात नहीं, ये बहुत बड़ा मकाम है। पर शर्त है कि बंदा अमल करे, आमिल होवे, ये ना भी फिर महफूज उठता जाए तो फिर कपड़े झाड़ के तो निकल जाए ना, जिहड़ी गल्लां सुनी उहदे ते अमल भी करे। मिस्र दे इलाके विच, मिस्र दे इलाके विच सैयद अब्दुल वाहिद बिन इस्माइल रज़ी अल्लाह तआला ने आपने एक वाक्य लिखिया है। आप फरमाते ने कि मिस्र दे इलाके विच एक नबी पाक दा कलमा पढ़न वाला मुसलमान ईमान वाला हर साल जदों नबी पाक दा मिलाद वाला महीना आउंदा सी ना वो अपने घर हजूर दा जिक्र करवांदा सी। उलमा इकराम सदना नाथ खाना बुलाना तलावत आले बुलाने ते नबी पाक दा मिलाद मनाना, देगा पकानियाँ खर्चा बड़ा करना, उन्हां दे गुआंढ ना उन्हां दे हमसाए हिंदू रहिंदे सन, हिंदू ते हिंदवानी दोवें मियाँ बीवी, हिंदू दी बीवी पुछदी है हिंदू नूं आखे ए ते दस हर साल दे विच ए जिहड़े अपने हमसाए ने ये इन्ना लम्मा चौड़ा खर्च करता है, देगा पकाता है तो लोगों को खुआ छड़ता है, ना इन्नी औंदरा लैंदा है, ना किसी को पैसे लैंदा है, तवज्जो नहीं फरमाई। सुभान अल्लाह, ये इन्ना कुछ खर्च करके पका के लोगों को खुआ छड़ता है, मौलवी भी सद्दा है, पैसे भी देता है, सारा कुछ करता है, इनू की लभदा है ते क्यों करवांदा है? सवाल उहदा बणदा सी ना, उहदा साईयां दा है करमा लिए गल वे, ये ने मुसलमान इन्हों का अकीदा है कि इस महीने साढ़े नबी आए ने, ये अपने नबी दे आमन की खुशी बेच उस पाक नबी जिहड़े अल्लाह दे अहकामात लैके आए ने वो सारे उलमा को बयान करवाता है, हजूर का मिलाद करता है, तो ये नबी पाक की आमद की खुशी बेच वो अपने घर महफल सजाता है, तो सारे को सारे बंद बुला के इन्ना कुछ लंगर पका के खुआता है, और इन्हें की शह लैनी है, ये बस ये हो जाता है कि मेरा रब राजी हो जाए तो रब का महबूब राजी हो जाए। क्योंकि क्योंकि इस अपना सरदार मुहद्दिस आज़म पाकिस्तान रहमतुल्लाह अलैह फैसलाबाद वाले उन्होंने ना एक वाक्य लिखे है, वह फरमाते हैं कि मौलाना फजल रहमान गाजी मुरादाबादी रहमतुल्लाह अलैह वो हर साल ना जो नबी पाक का मिलाद का महीना होता सी तो अपने बच्चों को फरमाते सन आज ना मेरा मदरसा है मस्जिद ने इन उत्ते ना उस वक्त तो बत्तियां तो होंगे को नहीं सन, तो फरमाते सन भी लैके ना मोमबत्तियां इन्हों जगाओ तो जगा के चार सवेर दीवारों से ला देवो, जे कोई पूछे जेड़ा नहीं मनता उन्होंने असं आखेंगे साड़ांगे चौखियां मरचा लावे, आप चार सवेर मर्चा लाने तो उन्होंने आखेंगे पूछेंगे क्यों फजूल खर्ची कर दे, असं कहेंगे कि फजूल खर्ची नहीं जरा मुस्तफा दे दीन दे विच खर्च करे वो फजूल खर्ची नहीं दी, फजूल खर्ची दी होंगी जरा बंदा दुनिया से लावे तो मैं तो दीन से लाना। उन्हें आखा बला तबसर तो वजीर अल मुबसरी नकाम इखबार शियातीन ये तुम फजूल खर्ची करते हो तो फजूल खर्ची करने वाले शैतान के भरा ने रब का कुरान है, फजूल खर्ची मत करो। वो भाई यार लत्तां कट्ठियां करो हजूर दी महफल है, अदब दा अदब जिहड़ा है अदब दा तकाजा है। ओ मौलाना फजल रहमान गंजवाल रहमतुल्लाह अलैह अपने और अपने सारे
जेडे सन आपके मनने वाले ला दो यार मोमबत्तियां वह आ गया भाभी उन्हें आख्या तू आ की करता पे फजूल खर्ची कर डे मेरे को हवाला मौजूद है परेशानी होना मैं किताबा लैके आया तवज्जो नहीं कर तवज्जो करनी है इंशाल्लाह जी मैं गल करा जिम्मेदारी पूरी जिम्मेदारी जनाब ने तसला करके जावगा परेशानी नहीं होना उन्हें आख्या भी तू है की करना है भाई नहीं फजूल खर्ची करना है उन्हें आख्या भरा मैं फजूल खर्ची नहीं करता नबी पाक के इश्क में बालियां ने उन्हें आख्या थे एक भी बड़ी सी इनिया क्यों बालियां नहीं आपने फरमाया नहीं उन्हें खलोंदा तो मैं बालियां तू बजा जा आप इश्क में बालियां ने मैं बाल दी तू बजा दे उन्हें क्या कड़ी गल है उन्हें एक बजाई तो दूसरी ने पहुंचा दूसरी ने फूक मारी पहली बल पई खुद खुद पहली बल पी तीसरी पहुंचा दूसरी बल पी चौथी पहुंचा तीसरी बल पी पंजवीं पहुंचा चौथी बल पी करद्या करद्या मारो फजर मारो गंज मुराद बाकी रहमतुल्लाह तआला वाकया किने लिखा जनाबे मन इस वाकन मौलाना मुहम्मद सियाद पाकिस्तान मौल सरदार अहमद साहब रहमतुल्लाह अलैह उन्होंने लिखा ले आप फरमाते ने सारिया बत्तियां ओ मुल्ला जी नूं मर्चा लगदियां ने ओ बंद करद्या करद्या जो आखर ते पहुंचा है आखर वाली जो बत्ती जाके बुझाई है पिछलियां सारिया बल पईयां ने जो पिछलियां सारिया बल पईयां उन्हें आखिया ए की मैं ते बुझा छड़िया सन ए ते फिर बल पईयां ने आपने फरमाया ओए मरे तू बजाइया ने बजा ये तेन पता है तू बजा सकना है असा एवे नहीं बालियां मुस्तफा के इश्क में बालियां ने जो बंदा सही मानिया के अंदर नबी लजपाल करी माका की शरीयत मन के जेड़ा मिलाद करता है फिर वह असर बड़ा होंगे जो सुनावा उची बोलो तेरा सुभान अल्लाह उन्हें हिंदू ने आख्या भी इस महीने इन्हों के नबी आए ने ते ता इना खर्चा करता तो मिलाद मनांदा है मैं मुख्तसर करना तवज्जो करया जे वक्त गुजरता गया गुजरता गया आखिरकार रात पै गई रात पै गई रात पै गई है हुण अज़ीज़ा ने ग्रामी कदर पर जब इश्क लग जावे ओ हिंदू दी बीवी कह लगी जे ओ मुसलमान अपने नबी दा इना मिलाद कर दे ए अल्लाह मैनू भी तौफीक दित्ती ए दिल में शमा रोश हो लग पई अंदर की जड़ी बीमारी सी ओ तो भी लग पई आधी नबी ओ नबी भी देखागी ओदा मिलाद भी करागी अली दाने ग्रामी कदर वक्त गुजरता गया रात पै गई रात पै गई हूँ नींदर नहीं आती पासे कदी कहीं पासे कदी पासे नींदर नहीं आती मेरा पीर बहु फरमांदा है राती रती ओ यारानी दिना आवे रे राती रती यारानी दिना आवे आते तेरे नूरे हैरानी रफ जाने जाने होया रफ दी गलिया रफ जाने की जाने नफसानी बाहू बाहू
अजर वेख्या जे वक्त गुजरदा गया रात सुनती है अख लगती नहीं अख लगती नहीं आखिरकार थोड़ी जी अख लगी है जागो मिट्टी पई हुई है वेख्या की है एक सोना बड़ा काफिला आ रहा है उस काफले दे विच एक सोना मुखड़े वाला एक सोने मुखड़े वाला एक सोने मुखड़े वाला ऐसा सोना चेहरा सी जिंदे सामने ओए चांदनी रोशनी मांग पै जाती है एडा सोना चेहरा है चमकदा प्यार ओदे चार चेहरे ओ सोने दे यार बीबी अगे होके जाके ओ हिंदवाली पूछ रही है हाफ दे अंदर कहती है वे तुसी कौन हो एक बंदे नूं पूछ रही है सोने चेहरे वाला कौन है इन चार सवेरे कौन है उन्हें क्या ए सोने चेहरे वाला सोना नबी है ऐ सारे सहाबा ने उन्हें क्या तुसी कित्थे चले हो उन्हें क्या तुहाडे हमसाए जिहड़ा साडा मिलाद करदा है उन्हें घर बरकत दी दुआ करन चले आ जिहड़ा साडा मिलाद करदा है ओहदे घर बरकत दी दुआ करन वास्ते चले आ वक्त गुजरदा गया कहंदी है मैं ख्वाब दे अंदर वेंदी पई आ आंदी है जे मैं तुहाडे मंदे तुहाडे इस सोहणे नबी दे करीब जावां मेरी भी सुनणगे मैं करीब जावां मेरी भी सुन लैणगे उहने क्या हां इत्थे ओ दरबार है जिथों कदी कोई खाली मुड़िया नहीं इत्थे ओ दरबार है जिथों कदी खाली कोई नहीं मुड़िया इहदी तर्जमानी शायर इंज करके कीती है कहंदा जे दरबार मुहम्मदी है वहां अपनों का क्या कहना जे दरबार मुहम्मदी है वहां अपनों का क्या कहना खाली जांदा नहीं इत्थे अपना की हाय सानू मंगन दा बल कोई नहीं खुदा दी कसम करके ना कदी मेरे नबी दा होके देख ते सही जे मेरा सोना नबी रंग ना लावे ते फिर आखी उन्हें क्या अच्छा मैं करीब जानी हां जाके कह लगी या मुहम्मद मेरे नबी फरमाया लबैक मैं हाजरा कह लगी ए सोनिया तुहानू पता भी है मैं गैरा तुहानू पता भी है मैं तुहाडी नहीं फिर भी मैनू किड्डा सोहना जवाब दिता जे पर ये जवाब मेरे सोने का सुन के मेरे महबूब दे चेहरे उत्ते चेहरे अपनी अखां दे नाल ख्वाब च चेहरा दे उत्ते नजरां जमा लईआं ने जमा के देखी जांदी है फिर मेरे पीर बाऊ ने तर्जमा कीता है सुभान अल्लाह उच्ची बोलो ना ठंडे पै गए हो बस करिए सुभान अल्लाह बस कर दईए सुभान अल्लाह इंज नहीं ना गल बननी जे बस करनी है तो फिर मैं गल पूरी कर लेना बस कर दें परेशानी कह दीजिए तुम थके पाए हो मैं तो हर रोज़ महफल पढ़ना तो पढ़निया ने अलहमदुलिल्लाह तो फजलो करो नाल और जिम्मे मैं तो नहीं बहुत तुम चंद बंदे बैठे जे मैं तो अपनी इश्क च पढ़ता पाया मेरे समझ एक होंगे मैं फिर भी इवें इश्क च पढ़ना हाँ जी उच्ची बोलो तेरा सुभान अल्लाह मेरे काका दे चेहरे उत्ते नजर जमा के कहती है नजरा हटावा ते तेरे विचू रब दिसदा हुण मेरे नाल करी मेरे के पढ़ो तेरी शाला जोग बन जाएगा किवें चिरे उतो नजरा हटावा ते तेरे विचू रब दिसदा किवें चिरे उतो नजरा हटावा रब दिसदा जी करी दे मैं तेनू वेखी जावा जी कर
तेनू बोलो बोलो जी करी दे मैं तेनू वेखी जा दिसदा कन्ने सा जमा के पीरो फरमा देने तन मेरा चश बोलो सुभान अल्लाह आदिए सोने तनु पता भी है मैं तेरे दीन विच नहीं तुसा फिर भी जवाब दिता है मेरे सोने नबी फरमाया बीबी मैं तेनु इवें जवाब नहीं दिता मेरे रब का मैनू हुक्म आया जबरील आए ने सोने बीबी रावा तकदी रही है अज आ गई है करीब आ गई है इनू खाली जाना नहीं चाहिदा ये खाली ना जावे अली रानी ग्रामी कदर मेरे मदनी करीम आका दी बार गजल करदी है सोने तुसी किड्डे चंगे हो किड्डे सोने हो किड्डे रहीम हो किड्डे करीम हो मेरे आका दी शाना बयान करदी पई है मेरे नबी लजपाल करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी अगे हवा दा हाथ वधा के अर्ज करदी है सोने तुसी गवाह हो मैं वेनी पईया किथे चले हो नबी फरमाया बसा दुआ कर चले अपने आशिक दे घर नबी दा आशिक बन के देख ते सही ओए सज्जना अबू अय्यूब सारी तरह अखां दे विच आंसू लिया के दर्द नाल रो के देख ते सही फिर ना भी पुकारेगा वक्त जाग जा रहे ने मेरे सोने नबी फरमाया असी अपने मुरीद दे घर चले हां दुआ कर चले हां आंदी सोने जरा इधर भी करम फरमाओ इधर भी जरा करम फरमाओ मेरे मदनी करीमा का ने फरमाया पढ़ फिर अशहदु अल्लाह इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलु कलमा पढ़ के मुसलमान हो गई अख लगी है थोड़ी देर तू बाद अख खुलिए खुशबुआ दे हुल्ले ने लेकिन नबी दा चेहरा खाए दे ओ
आईया हुई बहार वापस चलिया गई कह लगी सोनिया वह खजाला बहार आ जावन इसे दाल खुशी खुशी सवेरे उठिए आलू असर करना सवेरे उठिए उठ के जनाबे मन सजे खबे बड़ी खुशी चल के चलती पई है राधा दिल में किया है मैं अज भी मैं भी अज उस सोने नबी का घर में भी लाद करांगी औरतों का नहीं औरतों का नहीं बुढ़िया का नहीं बुढ़िया का मिलाद कोई नहीं मैं बुढ़िया का मिलाद एक गल सुना उची बोलो जरा सुभान अल्लाह बुढ़िया का मिलाद कोई नहीं मैं कुरान पढ़ के दसांगा तवज्जो नहीं की बुढ़ी मिलाद नहीं पढ़ सकती तबलीग नहीं कर सकती लेकिन मौलवी अगर करवावे तेंदी अपनी मर्जी हुण मौलवियां दा टोर छड्या तबलीग नहीं कर भूआ भी खड़का वोट भी मंग तवज्जो नहीं की थी। मैं ताया नवा असा ना वोटा वालिया ना लोटा वालिया असी नहीं कोई आलिया ओए दीन कदी मोटा नाल नहीं आ सकदा दीन जदों नहीं आ रहा है अंग्रेज दी तालीम तहदीब नू छड़ना पैना है अल्लाह फिर उमर वर्गा हाकम भी दे छड़ेगा तवज्जो है कह लगी तवज्जो करिया जे उंदा साईं कहंदा है थोड़ी देर होई उंदा खामद उठिया कदी घ्यो लई आउंदा है कदी गंडे तवज्जो नहीं कीती समान कट्ठा पिया करदा है समान कट्ठा कर रहा है बीबी बोल के आखदी है विक्रमा वाले आ तेनू की बनिया क्यों समान कट्ठा करना पिया है ए पैसे ला रहे हैं कहंदा मैं मिलाद करना है उन्हें क्या क्यों की बनिया आंदा तू राती मुसलमान क्यों हुई है आंदी है तेनू किवें पता है ये ते मेरा ते आका दा राज है तेनू किवें पता है कि मैं मुसलमान कहन लगा बीबी मेरी कदमों में बह गया मैं क्या सोने जो असा खैर मुसलम सिया बीवी कट्ठे सोने जुदाई नहीं ये मेरी बीबी तुहानू मन लिया है सोने अभी कट्ठे रहना चाहते हैं मैनू भी कलमा पढ़ाई जाओ अपना मुरीद बनाई जाओ मैनू भी मुरीद बनाई जाओ ते कलमा पढ़ाई जाओ आखिर जिस वेले तेनू सोने कलमा पढ़ाया मैं भी उस वेले कलमा पढ़ के मुसलमान हो गया मेरे नबी की एड्डी उची शान है मेरे नबी का एड्डा सोना मुकाम है एड्डी उची शान है अच्छा देखा जी मेरे मुसलमान भाई हो मेरे नबी का दीन सोना है मेरे नबी दे आने तो पहले जो सूरत हाल से मेरे नबी पाक ने आके सारिया जहालत खत्म कीतियां ते चानन वाला राह दिखाया मैं क्या वेख एक वक्त तो सी जदों नबी का मिलाद हमसाया प्या करदा है कर्म हिंदुआ ते सिखा ते प्या होंदा है अज मिलाद बढ़ता जाता है मिलाद करने वाला ही नबी दे दीन तो दूर होता जाता है वजह की है मेरे मुसलमान भावो नबी पाक दे दीन सुन के इंज करके छड़ के ना उठिया करो नबी दा दीन सुन के अपने सीने का लाके आख्या करो सोवे अज तू बाद मैं जो भी करांगा रीस जुड़िया दी नहीं रीस जदों भी करांगा तेरे यारा नहीं करांगा इधर देखो मैं राती कल राती मैं त्रिडी आली बयान पे करता सा ते राती उत्थे साडी मंडी फैजाबाद सी एक बंदा ना नारे मार लग पाया ताजदारे खत्मे नू नबूवत लब्बैक या रसूल अल्लाह मैं कहिंदा लब्बैक या रसूल साडी जान है ये नारा साडी जान है साडा ईमान है उन्हें हाथ विच ना वड्डी सारी लीर जी बनी सी गाना ओ लाल मैं कहा यार आपां आखिए या रसूल अल्लाह मैं हाज़र हाँ या रसूल अल्लाह मैं हाज़र हाँ कादे विच सोनिया हर बुराई मिटावन विच हाज़र हाँ ते हर नेकी फैलावन विच हाज़र हाँ मैं कहा नारे दा पुट्ठा जवाब ना लवो ना दा पुट्ठा जिंदा इस जवाब इस नारे नू पुट्ठा इस्तेमाल करो
मैं कहा तू हाथ में गाना बने तेन पता नहीं मेरे नबी लजपाल करीम बल्कि शिया की किताब है उहदे विच भी ये बात मौजूद है जिला उल उजून फारसी की किताब उठावो इन्हां दी फिकह दी किताब असूल काफी जी उठा के वेखा जे मुला जाफर अल फकीह उहदे विच ये बात लिखी है कि मौला ने चेहरे खुदा फरमाया जिहदे हाथ दे विच कड़ा होवे रब कदी उस हाथ नूं पाक नहीं करदा हुण कड़ा पाना है सिखां दी निशानी इधर मेरे वेखा जी कड़ा पाना कहिंदी निशानी है सिखां दी खास निशानी ते धागे बनने ये मंदरां तो हिंदू बनने मंदरां तो लिया असा ना सिख हाँ ना हिंदू हाँ असी रसूलुल्लाह दे गुलाम हाँ ते नबी दे गुलामां नूं की करना चाहिए वो एक ना रह सकते हो ते एक चांदी दी सवा चार माशे दी मुंदरी पा सकता है बस असा इस गै गुजरे दौर विच जे सुन के मेरे नबी दी हदीस है मेरे आका फरमाया मन तशब्बह बिकौम फमिन फहुवा मिनहुम दुनिया में रह के जिस कौम की मुशाबहत करोगे उन्हां नाल क्यामत दे उठोगे जिन्हें मुशाबहत शेर रबानी दी कीती हौली हौली बोलो सुभान अल्लाह वो शेर रबानी नाल होएगा जिन्हें बाबा फरीद की मुशाबत कीती वो बाबा फरीद नाल होएगा जिन्हें रीस चूड़िया भी कीती वो चूड़िया नाल होएगा ते जिहड़ा सारी उम्र हाथ में गाने बन के लगा फिरिया ते गाने हिंदुआ सिखा की मुशाबत है वो हिंदुआ सिखा नाल होएगा हुण मैं नहीं आखना तुसी लावो जिहदा दिल करदा है हिंदुआ सिखा नाल मैं क्यामत तक उठा के जन्नत में जावां वो पाई रखे ते जिहदा दिल करदा मैं मदीने के ताजदार के गुलामा के गुलामा के गुलामा शेर रबानी के पिछे जन्नत जावां उहनूं ना कड़ा पाण की इजाजत ना उन्हों हाथ में गाना पान की इजाजत तवज्जो है बे आप महफल भी सुनीय तो सारा कुछ करिए तो फिर अमल अलामा इकबाल फरमाता अमल से जिंदगी बनती है जन्नत भी जहन्नम भी जे खाती अपनी फितरत में ना नूरी है ना नारी है ओए अमल दे नाल सारा कुछ होना है असी कहिए ऐ नबी पाक दा मिंबर इस मिंबर से बह के जरा मौलवी डंडी मारेगा ना ओदी अग की कैंची ना जबान कटी नहीं है मौज में सगीर उठा के देखो इमाम तबरानी फरमा दे ने मेरे नबी लजपाल करीम आका फरमाया जेड़ा सच्ची बात लुकांदा है अग दी कैंची नाल दी ज़बान कुतरी जानी है असी भरावो मुस्तफा दा मिंबर है इत्थे बह के हक अदा करना पैना है अगर हक अदा ना कीता जे इत्थे तां मौलवी सच्ची गल नहीं करता जे मौलवी सच्ची गल करे ते मसीतू छुट्टी हो जानी है हाँ जी ऐ मैं कुरान दीआं दो आयतां पढ़न लगा मैं मौलवी नूं कहा जे मसीते पढ़े जे सवेरे छुट्टी ना होवे तां मैनूं नीवीं जगह ते बाहीं पढ़ा कुरान उत्ती बोल जरा सुभान अल्लाह अल्लाह दा कुरान पढ़ लगा वा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम माया पारा कुछ बोलो अल्लाह दा कुरान पढ़ लगा वा वकरना फी बुयूतिकुन वला तबर्रजन तबर्रुजल जाहिलियतिल उला अल्लाह फरमांदा है ओए मुसलमानां दी बीबीओ ओए नबियां दीआं बीबीओ ਜਿਵੇਂ ਜ਼ਮਾਨਾ ਜਾਹਲੀਅਤ ਦੇ ਔਰਤਾਂ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲਦੀਆਂ ਸਨ ਇਵੇਂ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲਣਾ ਨਾ ਨਿਕਲਿਆ ਜੇ ਚਾਰ ਦੀਵਾਰੀ ਵਿੱਚ ਰਵਿਆ ਜੇ ਵਾ ਕਰਨਾ ਫੀ ਬਯੂ ਤੂੰ ਬਯੂ ਤੋਂ ਕੁੱਲਾ ਆਪਣੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਕਰਾਰ ਪਕੜਿਆ ਜੇ ਵਾ ਕਰਨਾ ਫੀ ਬਯੂ ਤੇ ਕੁੱਲਾ ਆਪਣੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਕਰਾਰ ਪਕੜਿਆ ਜੇ ਬਾਹਰ ਨਾ ਨਿਕਲਿਆ ਜੇ ਇਹ ਸੂਰਤ ਇਹਰਾਮ ਸ਼ਰੀਫ ਹੈ ਬਾਈਆਂ ਪਾਰਾ ਹੈ ਐਤ ਨੰਬਰ 33 ਹੈ ਹੁਣ ਸੂਰਤ ਨੂਰ ਸ਼ਰੀਫ ਪੜਨ ਲੱਗਾ ਵਾ 18ਵਾਂ ਪਾਰਾ ਦੇ ਉੱਚੀ ਬੋਲੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ 18ਵਾਂ ਪਾਰਾ ਐਤ ਨੰਬਰ 31 ਦਾ ਤਰਜਮਾ ਪੜਿਆ ਜੇ ਅੱਲਾਹ ਰੱਬੁਲ ਆਲਮੀਨ ਨੇ ਪੜੇ ਫਰਮਾਇਆ ਵਲਾ ਯਦਰਿਬਨ ਬਿਅਰਜੁਲਿਹਿਨ ਲਿਯਉਲਮ ਮਾ ਯਖਫਿਨ ਮਿਨ ਜ਼ੀਨਤਿਹਿਨ ਅੱਲਾਹ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਹੈ ਬੀਬੀਓ ਪੈਰ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਹੌਲੇ ਰੱਖਿਆ ਜੇ ਪੈਰ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਹੌਲੇ ਰੱਖਿਆ ਜੇ ਲਿਯੋਲਮਾ ਮਤਾ ਦਬ ਕੇ ਮਾਰੋ ਲਿਯੋਲਮਾ ਤੁਹਾਡੇ ਜ਼ੇਵਰ ਦੀ ਛਣਕਾਰ ਛਣ ਇਹ ਆਵਾਜ਼ ਬਾਹਰ ਜਲੀ ਜਾਵੇ ਮਹੱਲੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂਦਿਆਂ ਗਲੀ ਬਾਜ਼ਾਰ ਵਿੱਚ ਜਾਂਦਿਆਂ ਹੋਇਆ ਬੰਦਾ ਸੁਣ ਲਵੇ ਇਹ ਰੱਬ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਬੀਬੀਓ ਜੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਰਹਿਣਾ ਹੈ ਤੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਕਿਵੇਂ ਰਹਿਣਾ ਹੈ ਉੱਥੇ ਰੱਬ ਦੱਸਿਆ ਘਰ ਵਿੱਚ ਰਹਿਣਾ ਹੈ ਇੱਥੇ ਰੱਬ ਦੱਸਿਆ ਕਿਵੇਂ ਘਰ ਵਿੱਚ ਰਹਿਣਾ ਹੈ ਦਬ ਦਬ ਕੇ ਪੈਰ ਨਹੀਂ ਮਾਰਨੇ ਇਮਾਮ ਗਜ਼ਾਲੀ ਕੋਲ ਪੁੱਛਿਆ ਇਮਾਮ ਗਜ਼ਾਲੀ ਕੋਲ ਕਿਸੇ ਪੁੱਛਿਆ ਹਜ਼ੂਰ
حضرت ابو مسعود فی سجدہ ملوک اٹھا کے دیکھو امام غزالی کو پوچھا گیا حضور بی بی روٹیاں پکا دیئے تھپ تھپ دی آواز باہر جاندی ہے آپ نے فرمایا صدیق دی نماز رب قبول نہیں کرنی اور بیبیاں نو حکم ہے ہولی ہولی تھپ تھپ کریا جے تہاڈی تھپ دی آواز وی باہر نہ جاوے جڑا رب زیور دی آواز باہر نہیں جان دیندا جڑا رب عورت زیور دی آواز باہر نہیں جان دیندا او رب پوری بڈھی نو مار کے لے جان دے گا سبحان اللہ اوے مسلمانو میں رب دا قران پڑھیا ہے کوئی حقائق بیان نہیں کردا پیا کسے مولوی دی گل نہیں اللہ دا کلام ہے جڑا اللہ دے کلام نہ منے گا پکا بے ایمان ہے اللہ دا کلام ہے اللہ نے اپنے پاک کلام فرمایا بی بیو پیر زمین تے ہولے رکھنے نے والا یاد رب نبی ارج ہولے ہولے رکھنے نے انج کر کے مارنے نہیں تہاڈے جسم نال لگے ہوئے زیور دی آواز پہلے او تاں پیراں پجیباں پاندیاں سن گل وچ ہار ہوندے سن جدوں ٹردی سی ہتھاں چوڑیاں ہوندیاں سن جدوں ٹردی سی اودوں چھن چھن ہوندی سی رب فرمایا پیر ہی ہولے رکھی پیاری ہولے رکھی تیرے زیور دی آواز بھی باہر نہ جاوے ایمانداری دسیا مسلمان نہ فیصلہ خود کری جڑا رب عورت دے جسم نہ لگے ہوئے زیور دی آواز باہر نہیں جان دیندا او پوری عورت نو مار کے وی جان دے وے گا ہن میں رب دا قرآن پڑھیا اے کہ ٹھکرا کے دکھا ادھر ویکھ جڑا رب عورت دے زیور دی آواز باہر نہیں جان دیندا او عورت نو نہ تو پڑھن دی اجازت نہیں دے وے گا ادھر ویکھیا جی ادھر ویکھو عورت اذان پڑھے عورت اذان پڑھ سکتی ہے خانے کعبہ میں جا کے اونچی اونچی لبیک لبیک اللہم لبیک لا شریک لک لبیک اونچی اونچی پڑھ سکتی نہیں اچھا جیڑی عورت اونچی گھر وچ قرآن پڑھے اون دی آواز باہر جاوے میری گلاں نے توجہ کریا جے جیڑی عورت اونچی قرآن پڑھے اون دی آواز باہر جاوے اون ثواب ہونا کہ گناہ سارے بولو جیڑی عورت قرآن اونچی پڑھے اوندی کیونکہ قرآن کیونکہ عورت دی آواز بھی عورت ہے جدو اونچی قرآن پڑھے گی تے باہر چلی جاوے اوندی آواز ہن ثواب ہونا کہ گناہ اچھا قرآن پڑھے اوندی آواز باہر چلی جاوے تے اے تے ہونا ہے گناہ تے جے سپیکر لا کے آکھے عشق دیاں اکاں نہیں لائیاں جاندیاں لگ جان پھر نہیں بجھائیاں جاندیاں تیریاں کیا باتاں تیریاں کیا ہون کی ہونا ہے ہون ملاد توجہ نہیں فرمائی اچھا قرآن اونچی پڑھے تو گناہ ہونا ہے تو سپیکر لا کے اونچی نہ پڑھے سارا پیٹ سنے تو ہون ہون نہ بولیا جائے کیونکہ ساڑیاں پڑھن جاندیاں نے ہون نہیں بولنا ہون ثواب ہونا ہے ہاں پیر دے ہون ثواب ہونا ہے کیوں جی اونچی قرآن پڑھے حضور اچھی قرآن پڑھے میں دلیل دیتی ہے جناب نو کوئی رد کر کے بکھاوے اچھی قرآن پڑھے اوندی آواز باہر جاوے تے گناہ ہونا ہے تے نعت وڈی ہے کہ رب دا قرآن اچھی بولو یار قرآن وڈا ہے اور ہر مسلمان کو پڑھنا فرض کھوایا ہر مسلمان حفظ کرنا فرض کھوایا ہے اور فرض کا یہ چند سورتیں حفظ کرنی ہر مسلمان واسطے فرض نے اچھا قرآن پڑھنا فرض ہے فرض پڑھے اونچی تے باہر آ جاوے تے اے ہونا ہے گناہ تے مستحب پڑھے نعت پڑھے پنجویں پوڑی اے ہونا ہے میلاد کیونکہ عورت دی مت ہوندی ہے کھوپی چ کتھے ہوندی ہے اونچی تے بولو تہانوں کچھ نہیں آندیاں اونچی تے بولو چا کتھے ہوندی ہے کھوپی چ عورت نوں پتہ نہیں ہوندا ہن تسی بولدے نہیں پے ڈردے بھی میری بیوی نے سندی وچ سندی وچ اوندے پھل لینا بھی توں مینوں توں وی آکھیا چا کھوپی چ کچھ نہیں ہوندا مرد بنو مرد اللہ نے قران میں فرمایا الرجال قوامون علی النساء اوے مرد حاکم نے حاکم مرد افسر نے اوے تو دیکھو اللہ دا قرآن فرماندا ہے الرجال قوامون علی النساء سورۃ النساء پڑھو اللہ دا قرآن فرماندا ہے الرجال قوامون علی النساء اللہ نے مرداں نو بنایا عورتاں اُتے حاکم افسر اور مرد کی نے جڑے تے حاکم نے او اپنی رعایا کو نہیں ڈردے تے جڑے محکوم نے او ضرور ڈرن گے محکوم نہ بنو حاکم بنو اچھی بولو ذرا سبحان اللہ
डरना नहीं, डरना नहीं, और तो नहीं डरना, और साड़ी रियाया है मर्द अफसर है ता फरमाया था खरून अल्लाह और तो रब ने पीछे रखी है मर्द को अगे रखी है। पर आज आज आप जिथे पहुंच गए ना मैमी डैडी जिथे पहुंच गया बच्चा चुकया मुंडे ने भाई ने बच्चा चुकया है नाले उनका बैग भी चुकया है सरदारनी अगे अगे जा रही है पीछे पीछे अल्लाह है ना ना रो ओ अम्मा गड्डी च बहिंदी पी है फिर फड़ाना उत्थे जाके अगर मजबूरी होवे ना कई फिर आदियां ने विच गड्डी दे फड़ के रख मैं ड्राइवरी भी खुद ही कर लेनी आ मैं कह कौम आदी सी कोई कौम उस वक्त दा बाबा आ गया सी कोई कौम उस वक्त तरक्की नहीं कर सकती जब तक मर्द औरतों के शाना बशाना ना चले। मैं आख्या अजीब गल है मैं अगले दिन ओ जनाबे मन मुल्तान साहब तो महफल तक गए रस्ते के अंदर एक बंदा जनाबे मन साढ़े को गड्डी लंघा के उन्हें कां करके मेरे को गड्डी लंघा ली मैं वेख्या तो बुढ़ी चलान तो बंदा नाल बैठा बुढ़ी चलाना तो बंदा नाल बैठा मैं कह इन्हें आख्या सी कोई कौम उस वक्त तरक्की नहीं कर सकती जब तक उनकी औरतें मर्दों के शाना बशाना ना चले। मैं आख्या अगे सी शाना बशाना हूँ हो बशाना शाना अगे सी शाना बशाना शाना ऐ वेखो ऐ शाना ऐ बशाना तो जो बुढ़ी इधर आ गई हूँ बशाना शाना उल्ट काम। मैं थोड़े तो सामने जिन्हें गल् रखी ना तो मनोगे जेड़ी बीबी उची कुरान नहीं पढ़ सकती वह बीबी उची नाथ भी पढ़ सकती नहीं क्योंकि मैं तुम्हें कह और अकल उसकी खुदी च गल् बड़ी ढेर सारिया ने वक्त काफ़ी हो गया मैं सवेरे पढ़ाना भी है तो झट सौना भी है तो अगर फिर महफल की तैयारी करके तो सवेरे बड़ी दूर निकलना है इधर मुल्तान वाली साइड से इधर वेखो हूँ बीबी की अकल क्यों खुदी चौदी पहला हूँ एक नात बड़ी चली है तो सारिया औरतों ने नात पढ़ी है सारिया औरतों ने जिन्या भी ने जद सोनी सदिया मैनू शहर मदीने एक हाजी लाया मैनू घुट के सीने भला की आदिए जदों सदिया मैनू आका शहर मदीने एक हाजी लाया मैनू घुट के सीने हूँ कई हाजी बैठे होंगे आने हाँ लग सीने नाल एक हाजी लाया मेनू खुट के सीने। मैं आख्या वेला नहीं अकल के ना खुती च एक ने पढ़िया है सारिया नैट उत्ते वेख लो मेरी गल गलत हो वापस कर दिया जे सारिया औरतां इहो पढ़ी जांदियां ने मैं जद सोने सदिया मैनू शहर मदीने एक हाजी लाया मैनू खुट के सीने तेरिया क्या बातां। अच्छा जे तू मरे पढ़नी सी नात जे तू पढ़नी सी ते कम अज कम आख दे मैं एक हाजी एक हाजन लाया मैनू घुट के सीने चलो हाजन का नाम ले लिया तेन हाजी दी सीने का लगना पसंद आया है। क्यों बुजुर्ग फरमाते ने औरत अदा कुछ अकल होंगी है इन अकल पूरी नहीं होंगी जे तू नात पढ़नी है तो आख ला एक हाजन लाया मैनू घुट के सीने तो तू ना ही हाजी का ले लिया आखिर हाजी मेनू सीने लाया तू हाजी ने सीने कि लग सकनी है भी दस जरा रब जेवर की बाज बाज नहीं जान देता सीने ना लगन देवेगा उची तो बोलो सुभान अल्लाह दुआ करो अल्लाह रब अलामीन तुहाडी मेरी हाजरी कबूल फरमा मेरे नबी की उची शान है मेरे नबी दे दीन भी बड़ी शान है मियां शेर रबानी नूं एडी शान क्यों लभी है कि एक मुस्तफा दे रंग विच रंगे गए सन मिल के शेर पढ़िए गल मौका ये शान वखीरा आमीना दे लाल दा जिहड़ा कदी नहीं बोलिया मेरे नाल मिल के पढ़ लवे ताकि मैं अपना सफर करदिया करदिया गुनगुनांदा जावां ते जनाब दा शुक्रिया अदा करता जावा मिल के कोई जबान खामोश ना रहे शान वखीरा ऐसा लगा मेरा खोल दे शान वखीरा आमीना दे लारदा शान वखीरा
कोई भी सोहरा नहीं सोने ना, कोई भी सोहरा नहीं सोने ना, कोई भी दुआ है अल्लाह रब्बुल आलमीन तुहाडी और मेरी हाजरी अपनी सोहनी पाक बारगाह के अंदर शर्फ़ कबूलियत फरमा दे। अल्लाह तुहाडा मेरा हामी नासर होवे। जिहड़ियां गल्लां कीतियां ने अल्लाह सानू अमल दी तौफीक बख्शे। मेरे भरावो किसी की दिली आजारी नहीं, जिहड़ियां मैं गल्लां कीतियां ने किसी की दिली आजारी करने वास्ते नहीं कीतियां ना मैं, क्योंकि नबी पाक का मिंबर सी। इत्थे बह के अगर मैं कोई गल लुकांदा छुपांदा भी मैं गल्लां इवें दियां करां जिहदे नाल ये मैनु पैसे चोखे देन, मेरा मकसद ये नहीं। मेरा मकसद ये कि अब तुम जो चार जी इकट्ठे होए हो तुहाडे आन का मकसद पूरा हो जाए। मेरे नबी का दीन बड़ा ही गल है, असं बड़े दूर निकल गए वापस आ जाओ। बुजुर्ग फरमाते हैं वो बंदा कामयाब हो जाता जिहड़ा पिछे मुड़ के वेखे। जो असं पिछे अपने वड्डियां नूं वेखांगे, पग्गां वालियां नूं, दाड़ियां वालियां नूं, गैरतमंदां नूं, शान वालियां नूं, इज्जत वालियां नूं, फिर आप कभी भी चूड़िया के पिछे नहीं टुरांगे। आप कहेंगे ना साढ़े वड्डे शेर सन तो असी हूँ इन्हों गिदड़ा की रीस नहीं करनी, असी उन्हें शेरों की रीस करनी। अल्लाह रब्बुल आलमीन तुहाडी मेरी हाजरी अपनी पाक बारगाह विच कबूल फरमाए। हज़रत साहब दुआ।